I would like to thank Baji Paul for giving me this topic. A particular area. न्याय यहाँ अन्य न्यायों से भिन्न है. मैं अपनी चेक करो जब जैसे आप चेक करते है कि मीमांसा के उसके बाद न्याय किसे कहते हैं एंड व्हाट इज न्याय इन द फर्स्ट ऑफ ऑल व्हाट इज मीमांसा. वी ऑल नो दैट देयर आर सम ऑफ मीमांसा दैट आई केम अप्रॉक्स लाघव ज्ञान सह मीमांसा अर्थात विच इज शॉर्टर इज लाघव ज्ञानात्मक तर्क मीमांसा द लॉजिक इन द फॉर्म ऑफ शॉर्टर एंड इज मीमांसा मीमा विचार तत्व निर्णय मीमांसा के साथ किसी करना वो मीमांसा होता है. आई वुड लाइक टू इनवाइट द अटेंशन ऑफ तत्व द वर्ड तत्व हैज रिफर्स टू द आइडिया ऑफ भाव. इट मीन्स तत्निष्ठ धर्म रज्जुनिष्ठ सर्पनिष्ठ धर्म सर्पत्व. आई परसीव दी रज्जुत्व इन देन दिस बिकम्स इफ आई सी सर्पेंट देन दिस बिकम्स दिस विचार पूर्व निर्णय मीमांसा एंड ब्रह्म मीमांसा इत्यादि वेदा दी तत्व निर्णय एंड तत्व निर्णय देन वेदा इंक्वायरी इनटू दी purport of the Vedic text. First of all, Mimamsa. It means... Professor, I believe we can't hear you very well. So, कोई तरीका है आप अपने फोन से जुड़ जाएं यदि फोन में रिसेप्शन ठीक है तो. Audio. There is some connection problem, Professor. I'm so sorry. No problem. These things happen. I think I'm clearer now. I'm louder now. Yes, absolutely. Can you hear me now? Yes, very much so. So, I have given some definitions of the word Mimamsa. So out of those definitions, the first definition was Laghava Jnanatmakas Tarkaha Mimamsa and the second definition of Mimamsa was Vichar Purvakas Tattva Nirnayaha Mimamsa and the third definition of the word Mimamsa is Tadrisha Tattva Nirnaya Pratipadako Grantha Visheshaha Shastra Visheshaha Mimamsa. So Mimamsa is also the philosophical system or a book. So tadrisha tattva nirnaya pratipadako grantha visheshaha shastra visheshaha mimamsa. And that mimamsa is divided into two parts. We all know it, the karma mimamsa and then brahma mimamsa. Karma mimamsa is karma nirnaya pratipadakah purva mimamsa and brahma mimamsa is brahma nirnaya pratipadakah uttara mimamsa. कैसे करते जाना इंटर सर
हाँ ऐसे करते जाना है। ठीक, ओके। सो आई एम नाउ, ठीक है ना। सो नाउ व्हाट इज द फंक्शन ऑफ मीमांसा? सो धर्मे प्रमीयमाणे ही वेदेन करणात्मना इति कर्तव्यता भागम मीमांसा पूरयिष्यति। धर्म इज नोन थ्रू द वेदा वेद। If dharma is the pramana of dharma is the Veda, then what is the purpose of Mimamsa? Then the Karika says, dharme pramiyamane hi vedena karanatmana iti kartavyata bhagam. Iti kartavyata bhagam is the process. Suppose the yaga becomes the dharma, and what is the process of bringing about the dharma is Mimamsa. Iti kartavyata bhagam Mimamsa. देखिए, जैसे जैसे हम लकड़ी को तोड़ते हैं, उस लकड़ी के तोड़ने को ट्रेडिशनल लैंग्वेज में छिदा कहते हैं। तो दी कुल्हाड़ी इज द इंस्ट्रूमेंट ऑफ छिदा। इफ कुल्हाड़ी इज द इंस्ट्रूमेंट ऑफ छिदा, देन व्हाट इज द फंक्शन ऑफ मीमांसा? मीमांसा मीन्स जैसे हम कुल्हाड़ी को कैसे उठाना है, कैसे गिराना है, जिससे कि छिदा उत्पन्न हो जाए। ये जो कैसा है, इसको एक तो होता है व्हाट, एक होता है व्हाई, एक होता है हाउ। हाउ इज मीमांसा। हाउ का मतलब होता है मीमांसा। अच्छा, मीमांसा शब्द का अर्थ एक भी है, मीमांसा शब्द से पूजित विचार वचनत्वात्। The literal meaning of the word Mimamsa is investigation, but any kind of investigation is not Mimamsa. That is why they put a visheshana, pujita, pujita vichara. Every vichara is not Mimamsa. Then what type of vichara is Mimamsa? Pujita vichara. Arthat, the inquiry into the meaning of the Veda, investigation into the meaning of the Veda, is Mimamsa. Then what is Pujitattva? Then he says, Vicharasya Pujitattvam cha Tarkopa Stambhatvam. Main karunga. Main isse karta jaunga. Tarpa. Then Mimamsa Nyay ko bhi kehte hain. Dekhi, Mimamsa Shastram ke, for the Mimamsa system, we also have another word. That is Nyaya Shastram. The word Nyaya is also used for the system of Mimamsa. So Mimamsa Shastram is Nyaya Shastram. That is why there are many treatises, there are many books on Mimamsa that have the word Nyaya. Nyaya Kanika, Nyaya Sudha, Nyaya Ratnakara. We can all see it. Then Mimamsa Shastram is also known as the Tantra Shastram. So Tantra Shastram, and that is why we have many books: Tantra Vartikam, Tantra Rahasyam, Tantra Ratnam, Tantra Ratna Siddhanta, etc. Ab ye dekhiye, when I say Mimamsa and Nyaya, I can put this in different ways: Mimamsa and Nyaya, Nyaya in Mimamsa, Nyaya in the form of Mimamsa, or Mimamsa in the form of Nyaya. We can look at this from different angles. So what is Nyaya in Mimamsa? So the word, as I earlier told, the Mimamsa Shastra is also known as Nyaya Shastra. And then Rajesh, Rajesh, please come. So in the context of Mimamsa, what is Nyaya? So I have looked at from four different angles. So Adhikaranam Nyaya, Panchanga Adhikaranam Nyaya, or the Adhikarana, the topic. Okay, देखिए, आप यहाँ देख सकते हैं पंचांगम अधिकरणम न्यायः, एंड देन आई से षड्विध तात्पर्य लिंगम न्यायः, एंड देन आई से दी मीमांसा प्रिंसिपल्स ऑफ इंटरप्रिटेशंस आर न्याय।
एंड देन दी लौकिक वैदिक दृष्टांत विशेषः न्यायः, तो फर्स्ट पंचांगम अधिकरणम न्यायः, जैमिनी प्रोक्तानि धर्म निर्णायकानि अधिकरणानि न्यायः, वेदार्थ निर्णय साधनम अधिकरणात्मकः पदार्थः न्यायः, सच न्यायः पूर्व उत्तर वेद संबंधः. सो बेसिकली द टॉपिक अधिकरण कैन बी डिवाइडेड इनटू सब्जेक्ट मैटर अंडर डिस्कशन एंड देन द डाउट्स देयर इन एंड देन ऑब्जेक्शंस देयर टू एंड रिब्यूटल. आगे बढ़ा दिया, ठीक है, आप ही बढ़ा दिया. तो देखिए, तो जो विषय कहते हैं, तो मीमांसा सिस्टम ऑफ फिलोसॉफी हमको अपनी थीसिस को कैसे प्रेजेंट करना चाहिए इसको सिखाता है. कोई भी डिस्कशन को किस तरह से डेवलप करना चाहिए ये सिखाता है. और ये न्याय इन द वर्ल्ड नाम से जो ये विषय है उसमें हम अक्रॉस दी कल्चर्स हम ये देख सकते हैं कि किसी भी टॉपिक को प्रेजेंट करने के क्या क्या कंपोनेंट्स हो सकते हैं. उसके लिए मीमांसा शास्त्र ने एक विशेष पद्धति को डेवलप किया है. वो पद्धति है जिसको हम कहते हैं ये विषय विषय. ये अब ये देखिए इसको कैसे जाना जाए. तो इसके लिए आई हैव टेकन एन एग्जाम्पल फ्रॉम दी ब्रह्म सूत्र. तो इन दी ब्रह्म सूत्र देर इज एन अधिकरण दैट इज नोन एज आकाश अधिकरणम. उस अधिकरण में आकाश शब्द का अर्थ क्या है इस पर विचार किया गया है. अब देखिए, चाहे वो पूर्व मीमांसा हो और चाहे वो उत्तर मीमांसा हो, पूर्व मीमांसा में ब्राह्मण टेक्स्ट का एनालिसिस किया गया है और उत्तर मीमांसा में उपनिषद टेक्स्ट का एनालिसिस किया गया है. अर्थात ब्राह्मण टेक्स्ट में उपनिषद, इसमें पूर्व मीमांसा में ब्राह्मण वाक्यों को लेकर के उन वाक्यों का अर्थ क्या है, सेंटेंशियल इंटरप्रिटेशन को ही मीमांसा कहते हैं. तो इसीलिए उसमें ब्राह्मण वाक्यों की मीमांसा की गई है और उत्तर मीमांसा में उपनिषद के वाक्यों की मीमांसा की गई है. उनमें से एक शब्द पर विचार किया जा रहा है और वह शब्द यह है कि आकाशाधिकरणम का विषय है कि एक एक रेफरेंस है उत्तर मीमांसा में छांदोग्य उपनिषद का और वह है कि शालावत्यो ब्राह्मणः जैविलिम राजानं पृच्छति. शालावत्य नाम का कोई ब्राह्मण है जो जैविली नाम के राजा के पास जाता है और पूछता है कि अस्य पृथ्वीलोकस्य अन्यस्य च का आधारः. अर्थात आप सब जानते हैं कि अद्वैत वेदांत में ब्रह्म को जगत का अभिन्न निमित्त उपादान कारण माना जाता है. जैसे कारण तीन होते हैं, हम यहाँ दो कारण ले लें, एक निमित्त कारण और उपादान कारण. ब्रह्मन इज द मेटेरियल कॉज ऑफ द एवरीथिंग व्हाट एग्जिस्ट और ब्रह्मन इज द निमित्त कारण ऑफ एवरीथिंग दैट एग्जिस्ट. तो ब्रह्मन इज अभिन्न निमित्त उपादान कारण, अर्थात ये सारा जगत है. देखिए वहां है एक तो चेतन कारणतावाद और एक है अचेतन कारणतावाद. तो चेतन कारणतावाद का मतलब होता है कि आत्मा से ही, ब्रह्म से ही सारे जगत का विकास हुआ है. लेकिन वैदिक वाक्य की मीमांसा की जा रही है और वैदिक वाक्य में ये कहा गया है सर्वाणि इवानि भूतानि आकाशादेव समुत्पद्यन्ते, आकाशं प्रति अस्तं यन्ति, आकाशो हेय वैभ्यो ज्यायान, आकाशः परायणम. अब इसमें इस सब जगत किया का मूल किसको बताया गया है, आकाश को. अब यहाँ प्रश्न होता है कि व्हाट इज द मीनिंग ऑफ द वर्ड आकाश इन दिस कॉन्टेक्स्ट. तो सबसे पहले संशय क्या है, सबसे पहले विषय क्या है. दिस सेंटेंस इज द सब्जेक्ट मैटर ऑफ अंडर डिस्कशन. दिस सेंटेंस, व्हाट इज द सेंटेंस, सर्वा इमानि भूतानि आकाशादेव उत्पद्यन्ते, दिस ऑल कम्स फ्रॉम द आकाश. And then for the Vedantins, the word Akasha means here the Brahman. But how to take
आइडिया ऑफ ब्रह्मन फ्रॉम द वर्ड आकाश, क्योंकि आकाश शब्द का अर्थ तो होता है भूत आकाश, लेकिन उस भूत आकाश रूप अर्थ को छोड़ करके हम ब्रह्म रूप अर्थ कैसे ले सकते हैं, इसके लिए मीमांसा की व्यवस्था है। तो सबसे पहले यहाँ क्या है विषय, व्हाट इज द सब्जेक्ट मैटर, दिस पर्टिकुलर सेंटेंस इज द सब्जेक्ट मैटर अंडर डिस्कशन, और व्हाट इज द डाउट, पहला दूसरा होता है संशय, तो उसके लिए लिखा है कि डाउट यह है कि आकाश शब्द से हम भूत आकाश को लें या आकाश शब्द से हम ब्रह्म को लें, दिस इज द डाउट। लेकिन यह डाउट क्यों आता है, तो ब्रह्म सूत्र में कहा गया है क्योंकि आकाश शब्द का प्रयोग हम भूत आकाश के लिए भी करते हैं और कभी कभी आकाश शब्द का प्रयोग ब्रह्म के लिए भी करते हैं, क्योंकि आकाश शब्द के दोनों ही अर्थ हैं, इसीलिए यहाँ डाउट होता है कि इन दिस पर्टिकुलर कॉन्टेक्स्ट व्हाट इज द मीनिंग ऑफ द वर्ड आकाश, दिस इज द संशय उभय प्रयोग दर्शनात, ये कहा गया है। अब प्रश्न यह है कि पूर्व पक्षी जो प्राइमा फेसी व्यू है वो आकाश शब्द का अर्थ लेना चाहता है भूत आकाश, क्योंकि सामान्य नियम यह है कि शब्दों का लोक में जो अर्थ है वेद में भी वही अर्थ है, अर्थात वेद लोक शब्द भाषा लोक का विषय है और भाषा में शब्दों का प्रयोग जिन जिन अर्थों में किया जाता है सामान्यतः शास्त्र में भी उन उन अर्थों में ही किया जाता है, इसीलिए सबसे पहला क्या होना चाहिए, इसको कहते हैं कि जैसे ही हम आकाश शब्द को सुनते हैं तो हमारे मानस में भूत आकाश यह अर्थ आता है, इस वजह से भूत आकाश अर्थ ही लेना चाहिए आकाश शब्द का अर्थ, यह प्राइमा फेसी व्यू है। लेकिन ब्रह्म शब्द लेना चाहिए ये अर्थ ये मानना है वेदांतियों का, तो इसके लिए पूरी की पूरी मीमांसा की जाती है, और वो कैसे मीमांसा की जाती है, तो सबसे पहले ये है कि अधिकतर प्रसंगों में भूत आकाश अर्थ होता है, तो फिर प्रश्न होता है कि ब्रह्म के लिए आकाश शब्द का प्रयोग क्यों किया जाता है, बोले कि सादृश्य के कारण, क्योंकि अद्वैत वेदांत की दृष्टि से सर्वाधिक व्यापक पदार्थ ब्रह्म है और सभी पदार्थ ब्रह्म से उत्पन्न है, इसलिए ब्रह्म के द्वारा व्याप्य है, इसलिए सर्वाधिक व्यापक ब्रह्म है, ब्रह्म से आकाश उत्पन्न हुआ, आकाश से पृथ्वी उत्पन्न, आकाश ये सब कुछ उत्पन्न होता चला गया। अब ऐसे में हमारे लिए प्रश्न बनता है कि केवल सादृश्य के कारण गौण प्रयोग होता है, इसको गौण प्रयोग कहते हैं, तो गौण अर्थ में आकाश शब्द का प्रयोग है और मुख्य अर्थ में आकाश शब्द का प्रयोग है, और लिंग्विस्टिक व्यवस्था कहती है कि मुख्य अर्थ में जिस शब्द का ग्रहण संभव हो उस शब्द का अर्थ गौण अर्थ में नहीं लेना चाहिए, इसीलिए पूर्व पक्षी ये मान के चलता है कि आकाश शब्द का अर्थ यहाँ भूत आकाश ही है और वेद का अर्थ यहाँ लेना चाहता है कि वेद के अनुसार चेतन कारणतावाद न हो करके अचेतन कारणतावाद है, क्योंकि वेद ही कह रहा है कि आकाश ही भूत आकाश ही समस्त जगत का मूल कारण है, उपादान कारण है, ऐसा बताना चाह रहा है। लेकिन जो वेदांत वेदांति है वो ये कहना चाहता है कि नहीं, इसका अर्थ यहाँ ब्रह्म लेना चाहिए, तो सबसे पहले आर्ग्यूमेंट पूर्व पक्ष की ओर से होता है, और पूर्व पक्ष के आर्ग्यूमेंट का सबसे बड़ा लॉजिक यह है कि जहां मुख्य अर्थ लिया जा सकता है वहां गौण अर्थ नहीं लेना चाहिए, इसीलिए तस्मात एतस्मात आत्मनः आकाशः संभूतः आकाशात वायुः वायोरग्निः, ये तैत्तिरीयोपनिषद में कहा गया है, इसीलिए आकाश शब्द का अर्थ हमें यहाँ यही लेना चाहिए। दूसरा फिर वहां ये कहा गया कि आकाश ज्ञायान है अर्थात सबसे बड़ा है, अगर भूत आकाश लेते हैं आइडिया क्या है, जैसे एक है मिट्टी और एक घड़ा, मिट्टी और घड़ा में मिट्टी व्यापक है और घड़ा व्याप्य है, ऐसे ही मूल कारण जो होता है, जैसे मिट्टी जो है मिट्टी से बनने वाले सारे पदार्थों में इन एंड थ्रू है, जो पदार्थ अपने सभी कार्यों में इन एंड थ्रू होता है वह पदार्थ ही
मुख्य उपादान कारण होता है, इसीलिए वो कहते हैं उत्तर पक्षी पूर्व पक्षी से प्रश्न करता है, इस मंत्र में उस आकाश को जायान कहा गया है और परायणम कहा गया है, अर्थात सबसे बड़ा कहा गया है, सबसे बड़ा तो ब्रह्म ही होता है, भूताकाश होता है। तो वो कहते देखो भूताकाश, उत्तर पक्षी कहते हैं भूताकाश भी तो पृथ्वी आदि पदार्थों की दृष्टि से व्यापक है, इसलिए ज्यायस्त्व उसमें भी आ जाता है। इस तरह से पूर्व पक्षी और उत्तर पक्षियों के बीच में संवाद होता है। अंत में उत्तर पक्षी देता है आकाशस्तल्लिंगात, अर्थात यहाँ आकाश शब्द से ब्रह्म अर्थ लिया जाना चाहिए। क्यों? तत्लिंगात, अर्थात ब्रह्म के विभिन्न प्रकार के लिंग इस मंत्र में पढ़े गए हैं, इसीलिए आकाश शब्द से यहाँ ब्रह्म का ही ग्रहण करना चाहिए। ब्रह्म का ग्रहण क्यों करना चाहिए? तब उसने कहा क्योंकि सर्वाणि भूतानि आकाशादीनि उत्पद्यन्ते, अर्थात सर्वाणि शब्द पर बल दीजिए। यहाँ केवल ये नहीं कहा है भूतानि, अर्थात भूत आकाश से भूत पृथ्वी भूत जल आदि की उत्पत्ति तो होती है, लेकिन यहाँ सर्वाणि कहा गया है। सर्वाणि का अर्थ होता है इंक्लूडिंग दी भूत आकाश, तो इंक्लूडिंग एवरीथिंग इंक्लूडिंग दी भूत आकाश इज जनरेटेड फ्रॉम दी ब्रह्मन, इसीलिए ब्रह्म को ही सब जगत का उपादान कारण मानना चाहिए, इसीलिए आकाश शब्द का अर्थ यहाँ ब्रह्म लेना चाहिए, ऐसा कहा गया है। अच्छा, दूसरा लॉजिक देता है मीमांसक, उत्तर मीमांसक। देखिए यहाँ केवल ये नहीं कहा गया है कि आकाश से उत्पन्न होता है या सब कुछ, ये भी कहा गया है कि आकाश में ही जाकर के अस्त होता है और आकाश में ही टिका टिका रहता है। इस तरह से विभिन्न प्रकार के लॉजिक्स के आधार पर जो जो सिद्धांती है वह यह निर्णय देता है कि यहाँ आकाश शब्द का अर्थ ब्रह्म है। तो इस तरह से एक टॉपिक को डेवलप करने के लिए जो सेंटेंस सेंटेंस इंटरप्रिटेशन है उसकी जो थियरी जो सबसे पहले दिया है पंचांगम अधिकरणम न्याय, व्हाट इज न्याय इन द मीमांसा, द फर्स्ट आंसर इज पंचांगम अधिकरणम न्याय। इसीलिए मीमांसा शास्त्र जो है मीमांसा बिकम्स द हर्मेनुटिक्स। इस तरह से हमें सबसे पहले ये देखना चाहिए कि न्याय किसे कहते हैं मीमांसा में। तो मैंने ये बताने का प्रयास किया कि न्याय शब्द का प्रथम अर्थ मीमांसा दर्शन में अधिकरण है, जो जिसके पांच अंग होते हैं विषय विषय पूर्व पक्ष उत्तर पक्ष और संशय। उसके बाद अधिकरण किसे कहते हैं, तो उसके लिए लिखा षड्विध तात्पर्य लिंगम न्याय, अर्थात हम जानते हैं श्रवण मनन निदिध्यासना ये तीन शब्द हैं, श्रोतव्य श्रुति वाक्येभ्यो मंतव्योपपत्ति, अर्थात श्रुति वाक्यों से श्रवण करना चाहिए। अब श्रवण किसे कहते हैं, उसके लिए ये कहते हैं कि श्रवणम नाम षड्विध लिंगैः अशेष वेदांतानाम अद्वितीय वस्तुनि तात्पर्य अवधारणम। अब प्रश्न यह होता है कि शास्त्र का प्रतिपाद्य क्या है, अर्थात वेद का प्रतिपाद्य क्या है, इसको लेकर के छांदोग्य उपनिषद के षष्ठ अध्याय का उदाहरण बार बार दिया जाता है और वेदांत सार नामक ग्रंथ में इसका व्यापक विवरण दिया गया है, और इसी उसको भी न्याय कहते हैं। अर्थात जिसको श्रवण कहते हैं वो छह प्रकार के मार्कर्स से, छह प्रकार के लिंगों से किसी टेक्स्ट का सेंट्रल थीम क्या है ये जानना भी न्याय कहलाता है। अब देखिए कि व्हाट इज दी सेंट्रल थीम ऑफ भगवद गीता, अकॉर्डिंग टू सम फिलोसोफर्स दी ज्ञान इज दी सेंट्रल थीम ऑफ भगवद गीता, एंड फॉर अदर्स दी भक्ति इज दी सेंट्रल थीम ऑफ भगवद गीता, एंड फॉर अदर्स दी कर्म इज दी सेंट्रल थीम ऑफ भगवद गीता। तो अब इसमें क्या है कि फॉर दी मीमांसकाज दी सेंट्रल थीम ऑफ दी टेक्स्ट, इसको सिद्ध करने के लिए क्या किया जाता है, छह प्रकार के लिंगों का प्रयोग किया जाता है। सबसे पहले ये देखा जाता है उपक्रम और उपसंहार। उपक्रम और उपसंहार का मतलब होता है कि द बिगिनिंग एंड द कंक्लूजन, अर्थात किसी भी टेक्स्ट के जो बिगिनिंग पोर्शन है और जो कंक्लूडिंग पोर्शन है
उसको हमें देखना चाहिए, उसको देखने से हमें पता चल जाता है कि इस ग्रंथ का सेंट्रल थीम क्या है। जैसे वेदांत का सेंट्रल थीम क्या है इसको लेकर के चर्चा है, तो उसके लिए यहाँ कहा गया है कि प्रकरण प्रतिपाद्यस्य अर्थस्य तदा आद्यन्तयोः उपपादनम्, अर्थात जो टेक्स्ट के द्वारा जिस जिस वस्तु का प्रकाशन प्रतिपादन किया जाता है उस वस्तु की चर्चा आदि में भी होती है, उस वस्तु की चर्चा अंत में भी होती है। अर्थात ग्रंथ का आरंभ जिस वस्तु की चर्चा करते हुए किया जाता है और ग्रंथ का अंत जिस वस्तु की चर्चा करते हुए किया जाता है वह ही उस ग्रंथ का सेंट्रल थीम होता है। और इसके लिए छांदोग्योपनिषद के छठे अध्याय के की चर्चा बार बार की जाती है। वहां सबसे पहले कहा गया एकम एव अद्वितीयम्, अर्थात ब्रह्म इज बीइंग डिस्क्राइब्ड इन दी इन दी फर्स्ट इन द बिगिनिंग ऑफ द टेक्स्ट, एकम एव अद्वितीयम् इति आदौ, और अंत में एतदात्म्यम् इदं सर्वम्, और उसी आत्मा की चर्चा बाद। इसीलिए वेदांत में जो ब्रह्म है उसको अद्वितीय आत्मा कहते हैं, अद्वितीय आत्मन इज दी सेंट्रल थीम ऑफ ऑल वेदांत शास्त्र, ऑल वेद फॉर दैट मैटर। तो कैसे पता चला, ग्रंथ के आरंभ में उसकी चर्चा है और ग्रंथ के अंत में उसकी चर्चा है, दैट इज वाई सेंट्रल थीम ऑफ द टेक्स्ट इज ब्रह्मन, एक उपाय है। तो सेंट्रल थीम ऑफ द टेक्स्ट को पता करने का सबसे पहला साधन है उपक्रम और उपसंहार, द बिगिनिंग पोर्शन एंड द एंड पोर्शन ऑफ द टेक्स्ट। और उसके बाद है अभ्यास। अभ्यास किसे कहते हैं, हम सब जानते हैं, प्रकरण प्रतिपाद्यस्य वस्तुनः तन्मध्ये पौनः पुण्येन प्रतिपादनम अभ्यासः, अर्थात टेक्स्ट में जिस वस्तु का बार बार प्रतिपादन किया जाता है वह वस्तु ही उस टेक्स्ट का प्रतिपाद्य है। अर्थात वेदांत नामक टेक्स्ट का प्रतिपाद्य क्या है, तो छांदोग्योपनिषद के छठे अध्याय में उपक्रम में भी ब्रह्म की चर्चा है और उपसंहार में भी ब्रह्म की चर्चा है, साथ साथ बार बार ब्रह्म की चर्चा आती है। जैसे वहां 9 बार तत्वमसी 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 कहा गया है, अर्थात इसको कहते हैं अभ्यास, अर्थात रिपीटेडली जिस वस्तु की चर्चा की जाती है दैट वस्तु इज द सेंट्रल थीम ऑफ द टेक्स्ट। इससे भी पता लगता है कि सेंट्रल थीम ऑफ द टेक्स्ट इज ब्रह्मन। तो वेदांत का या वेद का सेंट्रल थीम ब्रह्म है, इसको पता करने के लिए पहला साधन हो गया उपक्रम उपसंहार, दूसरा साधन हो गया अभ्यास, यह भी न्याय है। तीसरा है अपूर्वता। अपूर्वता का मतलब होता है, देखिए मीमांसा सिस्टम में कहा जाता है कि प्रत्यक्षेणानुमित्या वा यस्तूपायो न बुध्यते एतम विदन्ति वेदेन तस्माद् वेदस्य वेदता, अर्थात एवरी सिंगल सेंटेंस ऑफ द वेद टॉक्स अबाउट ए न्यू थिंग, अर्थात यजेत स्वर्ग काम, दिस इज द सेंटेंस ऑफ द ब्राह्मण टेक्स्ट। इसमें याग का प्रतिपादन किया गया है, दिस सेंटेंस प्रिस्क्राइब्स द याग और उसको धर्म कहते हैं। अब इस सेंटेंस के अलावा वेद का कोई भी सेंटेंस और वेद के अतिरिक्त कोई भी साधन याग की चर्चा स्वर्ग के साधन के रूप में नहीं करता है, अर्थात इस वाक्य की यजेत स्वर्ग कामः, इस वाक्य की अपूर्वता क्या है कि इस वाक्य को छोड़ करके वेद के अन्य वाक्य भी और वेद के अन्य वाक्यों के साथ साथ प्रत्यक्ष अनुमान आदि अन्य साधनों से भी स्वर्ग का साधन याग है इस तथ्य का ज्ञान नहीं हो सकता है। इसीलिए ये जो अपूर्वता है इससे भी सिद्ध होता है कि यह ग्रंथ का सेंट्रल टेक्स्ट वो है। जैसे वेदांत का सेंट्रल थीम ब्रह्म है, ये कैसे पता लग जाता है, उसी छठे अध्याय में उस वाक्य है वेदांत सार से मैं पढ़ रहा हूँ, यथा तत्रैव अद्वितीय वस्तुनो मानांतर अविषयीकरणम्, अर्थात अन्य किसी प्रमाण के द्वारा ब्रह्म का ज्ञान नहीं हो सकता है, इसीलिए इसी को अपूर्वता कहते हैं। इस अपूर्वता भी एक प्रकार का न्याय है, इससे पता लगता है सेंट्रल थीम क्या है। दूसरा और चौथा है फल। फलम तु प्रकरण प्रतिपाद्यस्य आत्मज्ञानस्य तदनुष्ठानस्य वा तत्र तत्र श्रूयमाणं प्रयोजनम्। अच्छा,
उस ग्रंथ में उस क्रिया का या उस ज्ञान का प्रयोजन क्या है। अब यहाँ आत्मज्ञान का प्रयोजन क्या है, तो इसमें लिखा है आचार्यवान पुरुषो वेद तस्य तावदेव चिरम यावन्न विमोक्षे अथ संपत्स्ये इति अद्वितीय वस्तु ज्ञानस्य तत्प्राप्ति ही फलम प्रयोजनम। अर्थात ब्रह्म को कहा जाता है कि ब्रह्मविद ब्रह्मैव भवति, दि नोअर ऑफ द ब्रह्मन अटेन्स द ब्रह्मन, तो नोअर ऑफ द ब्रह्मन बिकम्स द ब्रह्मन। इस अर्थ में यहाँ फल के रूप में ब्रह्मत्व की प्राप्ति बताई गई है। इसलिए फल से भी पता लगता है कि दी सेंट्रल थीम ऑफ छांदोग्य उपनिषद इज ए ब्रह्मन, क्योंकि ब्रह्म प्राप्ति की ब्रह्म प्राप्ति को फल के रूप में बताया गया है। उसके बाद अर्थवाद है। अर्थवाद क्या होता है कि प्रकरण प्रतिपाद्यस्य वस्तुनः तत्र तत्र प्रशंसनम्, अर्थात प्रकरण में प्रतिपादित वस्तु का उस स्थान में प्रशंसा करना। जैसे इसमें लिखा है यथा तत्रैव उत तम आदेशम अप्राक्ष्यो येन अश्रुतम श्रुतम भवति अमतम मतम अभिज्ञातम विज्ञातम। अर्थात जिस तत्व को जानने से अश्रुत श्रुत हो जाता है, अमत मत हो जाता है, अभिज्ञात विज्ञात हो जाता है, यह ब्रह्मत्व की प्रशंसा है, अर्थात ब्रह्म ज्ञान की प्रशंसा है। ब्रह्म ज्ञान को प्राप्त करने से क्या हो जाता है, हम सब जानते हैं। वेदांत में कहा गया है, जैसे मिट्टी का उदाहरण दे करके कहा जाता है कि मिट्टी से निर्मित पदार्थ अंत में मिट्टी ही बन जाते हैं, इसी तरह से हम चूंकि ब्रह्म से निर्मित हैं अंत में हम ब्रह्म ज्ञान के पश्चात ब्रह्मत्व की प्राप्ति ही कर जाते हैं। इसीलिए अर्थवाद के रूप में ब्रह्मत्व प्राप्ति की अर्थवाद के रूप में इसकी चर्चा की गई है। और उपपत्ति, उपपत्ति का अर्थ होता है प्रकरण प्रतिपाद्यस्य अर्थस्य साधने तत्र तत्र श्रूयमाणा युक्ति ही उपपत्ति। अर्थात युक्तियों के युक्तियां की जाती हैं कि ब्रह्म का ये किसी टेक्स्ट का सेंट्रल थीम यही है। कुल मिलाकर के तुमने ये जानने का प्रयास किया कि उपक्रम उपसंहार अपूर्वता अभ्यास फल और उपपत्ति इत्यादि 6 प्रकार के मार्कर्स को भी हम न्याय कहते हैं। उन मार्कर्स से हमें क्या पता लगता है कि किसी भी टेक्स्ट का सेंट्रल थीम क्या है। इस तरह से मैंने ये बताने का प्रयास किया कि न्याय शब्द का अर्थ मीमांसा में पहले है कि पंचांगम अधिकरणम न्याय, दूसरा है षड्विध तात्पर्य लिंगम न्याय। इस तरह से हम न्याय की हम चर्चा कर सकते हैं। ठीक है, आपकी स्लाइड नहीं रही है, वहीं फिर भी हाँ आ रही है। जी अब आ रही है। ठीक, अच्छा अब हम जानते हैं कि वी नो दैट मीमांसा प्रिंसिपल्स ऑफ टेक्स्टुअल और सेंटेंशियल इंटरप्रिटेशन हैव बीन यूटिलाइज्ड बाय द ऑथर्स ऑफ स्मृति टेक्स्ट। इफ वी एनालाइज द स्मृति टेक्स्ट वी फाइंड मेनी मीमांसा प्रिंसिपल्स बीइंग यूटिलाइज्ड। वी ऑल्सो नो दैट जजेज ऑफ द मॉडर्न टाइम्स हैव ऑल्सो फ्रिक्वेंटली यूटिलाइज्ड दीज प्रिंसिपल्स इन देयर जजमेंट्स। हम लोग बार बार इसकी चर्चा करते हैं। मीमांसा रूल्स लेट डाउन बाई जैमिनी इन हिज सूत्रा अराउंड 500 BC। नो डाउट दीज प्रिंसिपल्स वर इनिशियली लेट डाउन फॉर इंटरप्रिटेशन ऑफ द रिलीजियस टेक्स्ट। लेकिन आज जब हम मीमांसा एंड न्याय अन्याय इन द वर्ल्ड कह रहे हैं, तो इट इज नॉट ओनली दी एनालिसिस ऑफ द रिलीजियस टेक्स्ट, इट इज द एनालिसिस ऑफ एनी टेक्स्ट फॉर दैट मैटर द संविधान दी कॉन्स्टिट्यूशन। जो कॉन्स्टिट्यूशन के डिफरेंट क्लॉजेज का रियल मीनिंग क्या है, इसको जानने के लिए भी हम मीमांसा प्रिंसिपल्स ऑफ इंटरप्रिटेशन का प्रयोग कर सकते हैं। आज हम केवल यहाँ हिंदू धर्म के टेक्स्ट मीमांसा की बात की जाती है, लेकिन जो टेक्स्टुअल एनालिसिस द टेक्स्ट बिलोंगिंग टू एनी रिलीजन उन उनमें हम मीमांसा का प्रयोग कर सकते हैं और स्मृति ग्रंथों में इसका प्रयोग किया जाता है। इसीलिए अब हम तीसरे प्रसंग पे आ रहे हैं। तीसरा क्या हो सकता है कि व्हाट इज मीमांसा न्याय। पहला मैंने बताया पंचांगम अधिकरणम न्याय, दूसरा मैंने बताया षड्विध तात्पर्य लिंगम न्याय,
तीसरा मैं बताना चाह रहा हूँ कि रूल्स ऑफ इंटरप्रिटेशंस को न्याय कहते हैं, रूल्स ऑफ इंटरप्रिटेशन इन जनरल। और रूल्स ऑफ इंटरप्रिटेशन इन जनरल क्या हो सकते हैं, इसके लिए मीमांसकाज हैव लेड डाउन सर्टेन प्रिंसिपल्स, एंड द फर्स्ट एंड द फॉरमोस्ट प्रिंसिपल इज नोन एज सार्थक्य प्रिंसिपल। तो सार्थक्य प्रिंसिपल क्या है, एक है सार्थक्य एक्सियोम कहते हैं, अर्थात किसी भी सेंटेंस में जो शब्द है उस शब्द का, प्रत्येक शब्द का अर्थ लिया जाना चाहिए। व्यवस्था है आप जानते हैं, शब्दाधिक्यात अर्थाधिक्यम, इसका मतलब मोर वर्ड्स मोर मीनिंग्स। सपोज ए सेंटेंस कंसिस्ट ऑफ दी फाइव वर्ड्स, सो एनी वर्ड आउट ऑफ दोज फाइव वर्ड शुड नॉट बी अलाउड टू गो मीनिंगलेस। दिस मीन्स दैट एवरी वर्ड एंड सेंटेंस दैट अकर्स इन ए स्क्रिप्चर एंड इन सेंटेंस मस्ट हैव सम मीनिंग, एंड एंड देर इज नो वर्ड विच इज यूज विदाउट मीनिंग। इसका मतलब क्या होता है, व्हेन आई एम एनालाइजिंग ए सेंटेंस आई शुड फॉलो द प्रिंसिपल दैट एवरी सिंगल वर्ड इन द सेंटेंस मस्ट हैव सम मीनिंग। तो सार्थक के प्रिंसिपल वॉज यूज बाई जेमिनी हिमसेल्फ, ही यूजेज हिज प्रिंसिपल्स इन विधिवत निगदाधिकरण। देर इज एन अधिकरण नोन एज विधिवत निगदाधिकरण, ए डिक्लेरेशन अपीयरिंग लाइक अ विधि। तो इसमें मैंने बताया था, बताने का प्रयास किया था कि एवरी सिंगल वर्ड इज मीनिंगफुल एंड नो वर्ड इज मीनिंगलेस इन ए सेंटेंस, नो वर्ड इज रिडंडेंट। अब देखिए, मुझे अभी इसका अध्ययन करते हुए मैंने देखा कि जीमूत वाह दी ऑथर ऑफ द डाइजेस्ट दाय भाग यूटिलाइज्ड सार्थक के प्रिंसिपल विद रिगार्ड टू अ विडोज राइट टू सक्सेशन बाय यूजिंग दिस प्रिंसिपल। ही हैज अवॉइडेड द एजम्पशन ऑफ टोटोलॉजी इन इंटरप्रिटेशन ऑफ द कंसर्न टेक्स्ट, ये भी जानने का प्रयास करना चाहिए। अर्थात सार्थक्य एज दी प्रिंसिपल ऑफ सेंटेंशियल इंटरप्रिटेशन। तो सार्थक्य इज द फर्स्ट न्याय, सार्थक्यम प्रथमो न्याय, तो सार्थक्य इसको कहते हैं। और दूसरा क्या है, लाघव। लाघव का मतलब क्या होता है कि प्रत्येक वर्ड ए कंस्ट्रक्शन विच मेक्स द मीनिंग सिंपलर एंड शॉर्टर शुड बी प्रिफर्ड। सपोज देर आर टू सिचुएशंस, वन एक्सप्रेशन इज लॉन्गर एंड दी सेकेंड एक्सप्रेशन इज दी शॉर्टर। इन ए कंस्ट्रक्शन दी शॉर्टर एंड द सिंपलर मीनिंग शुड बी प्रिफर्ड टू दी लॉन्गर एंड डिफिकल्ट मीनिंग, यह सिद्धांत है। इसको लाघव प्रिंसिपल कहते हैं, लाघव एक्सियोम कहते हैं, यह भी एक प्रकार का न्याय है। तीसरी बात की जाती है, आप सब हम सब जानते हैं, अर्थैकत्व। इसका मतलब क्या होता है कि इट स्टेट्स दैट ए डबल मीनिंग शुड नॉट बी अटैच टू एनी वर्ड और सेंटेंस। एनी सेंटेंस शुड नॉट हैव टू सेंटेंशियल मीनिंग्स, एनी वर्ड शुड नॉट हैव टू वर्ड मीनिंग्स। अर्थात एज फार एज पॉसिबल वी शुड एक्सेप्ट वन मीनिंग फॉर वन वर्ड, दिस इज द प्रिंसिपल ऑफ द सेंटेंशियल इंटरप्रिटेशन। तो सच ए डाउट, तो व्हाट हैपेंस इफ डबल मीनिंग्स आर कंसिडर्ड इन वन सेंटेंस, तो उसको कहते हैं वाक्य भेदा। इसका मतलब स्प्लिट ऑफ द सेंटेंस, अर्थात वाक्य भेदा इज ए दोषा। तो वाक्य भेद को एक फॉल्ट कहा गया है, इसका मतलब क्या हो गया, सिंगल वर्ड सिंगल मीनिंग, वन वर्ड वन मीनिंग, वन सेंटेंस वन मीनिंग। तो शुड नॉट बी गिवन डिफरेंट मीनिंग्स, वन सेंटेंस कैन नॉट हैव टू मीनिंग्स। इफ वन सेंटेंस इज कंसिडर्ड टू हैव टू मीनिंग्स इट इज नॉट ए गुड आइडिया ऑफ सेंटेंशियल इंटरप्रिटेशन, ऐसा होना चाहिए। और चौथा क्या है, गुण प्रधान एक्सियम। गुण मीन्स सबोर्डिनेट और एक्सेसरी, एंड प्रधान मीन्स द प्रिंसिपल। वी नो द प्रिंसिपल स्टेट्स दैट इफ ए वर्ड और ए सेंटेंस परपोर्टिंग टू एक्सप्रेस ए डबल ए सबोर्डिनेट आइडिया क्लैशेस विद द प्रिंसिपल आइडिया, तो उसमें क्या लेना चाहिए, द फॉर्मर मस्ट बी डिसरिगार्डेड टू द लेटर वन। अर्थात वन सेंटेंस
talks about the idea of subordinate or accessory, and then the second sentence talks about the idea of principle. So इसमें क्या कहना चाहिए कि the idea of principle should be preferred. यह मीमांसा का एक सिद्धांत है. अर्थात मान लीजिए कि एक शब्द ने गुण को कहा और एक शब्द ने प्रधान को कहा, तो गुण प्रधान में से हमें प्रधान को लेना चाहिए. इसको मैंने इन ग्रंथों में देखने का प्रयास किया. आज की भाषा में कहते हैं the bigger fish eats the smaller fish. The bigger fish eats the smaller fish. And lastly, सामंजस्य एक्सिम, अर्थात दिस स्टेट्स दैट ऑल अटेम्प्ट्स शुड बी मेड एट रिकंसिलिएशन ऑफ अपेरेंटली कॉन्फ्लिक्टिंग टेक्स्ट. अर्थात जब वन टेक्स्ट प्रिस्क्राइब्स वन पर्टिकुलर थिंग एंड द सेकंड टेक्स्ट प्रिस्क्राइब्स द अनदर पर्टिकुलर थिंग, और ऐसे में क्या कहना चाहिए, द सामंजस्य प्रिंसिपल हैज बीन लेड डाउन बाय जैमिनी इन द सेकंड चैप्टर ऑफ हिज मीमांसा सूत्र. सामंजस्य प्रिंसिपल इज इलस्ट्रेटेड इन द दाय भाग ऑफ जीमूत वाहन फाउंड दैट देयर वर टू अपेरेंटली टेक्स्ट ऑफ मनु एंड याज्ञवल्क. ऐसे में क्या करना चाहिए कि इनमें प्रिंसिपल ऑफ हारमोनी भी कहते हैं. अब मीमांसा का जो विषय, कितना समय हो गया? I still have 3 minutes to go, I think 30 minutes to go. And then, अब देखिए मैंने अभी तक तीन बातों को रखने का प्रयास किया. First, पंचांगम अधिकरणम न्यायः. Second, षट्विध तात्पर्य लिंगम न्यायः. Third, सामंजस्य. Third, सार्थक्य लाघव सामंजस्य. ये जो पांच जो प्रिंसिपल्स बताए हैं वो न्याय है. और उसके बाद न्याय किसे कहते हैं, तो रूल्स ऑफ इंटरप्रिटेशन. देर आर सम मोर रूल्स ऑफ इंटरप्रिटेशन एंड दोज रूल्स ऑफ इंटरप्रिटेशन आर कवर्ड बाय द थियरीज ऑफ अतिदेश ऊह बाध तंत्रता प्रसंग अवाप अनुषंग. सो आई एम शॉर्ट ऑफ टाइम टू डिस्कस ईच वन ऑफ द कॉन्सेप्ट. सो मैं इसको छोड़ करके आगे चलता हूँ. देखिए अतिदेश ये मान के चलना चाहिए कि वेद में दो तरह के वाक्य हैं. वेदाज हैव टू टाइप्स ऑफ सेंटेंसेस. द फर्स्ट टाइप्स ऑफ सेंटेंसेस आर नोन एज औपदेशिक सेंटेंसेस एंड द सेकंड टाइप्स ऑफ सेंटेंसेस आर नोन एज आतिदेशिक सेंटेंसेस. द फर्स्ट टाइप ऑफ सेंटेंसेस आर नोन एज औपदेशिक सेंटेंसेस एंड द सेकंड टाइप ऑफ सेंटेंसेस आर नोन एज आतिदेशिक सेंटेंसेस. तो उसमें एक ऊह की व्यवस्था है, अतिदेश की व्यवस्था है, वाद की व्यवस्था है, तंत्र की व्यवस्था है, प्रसंग की. ये सब के सब मीमांसा के टर्म्स हैं जो रूल्स ऑफ इंटरप्रिटेशन में आते हैं. ये सब के सब भी न्याय हैं. अब मैं न्याय का जो सबसे प्रसिद्ध भाग है, जिसके लिए मुझे श्रद्धेय शशिप्रभा मैडम ने आदेश दिया था कि आप इस न्याय को प्रस्तुत कीजिए, वह न्याय क्या है, चौथा है. अभी तक मैंने ये बताने का प्रयास किया कि पंचांगम अधिकरणम न्यायः. दूसरी बार में मैंने बताने का प्रयास किया षड्विध तात्पर्य लिंगम न्यायः. तीसरी बार में मैंने बताने का प्रयास किया सामंजस्यादयः न्यायः. अब चौथे स्तर पर मैं आकर के ये कहना चाह रहा हूँ कि लोक शास्त्र प्रसिद्ध दृष्टांत विशेषः न्यायः. अर्थात लोक और शास्त्र में प्रसिद्ध उस दृष्टांतों को न्याय कहते हैं, और वे दृष्टांत हम सब जानते हैं. लोक प्रसिद्ध न्याय है सूची कटाह न्याय तिल तंडुल न्याय, और शास्त्र प्रसिद्ध न्याय है मानाधीना मेय सिद्धि इति न्याय. मीमांसा दर्शन में लगभग 100 इस प्रकार के शास्त्रीय न्याय हैं, और कुछ न्याय ऐसे होते हैं जो लौकिक और शास्त्रीय दोनों एक साथ होते हैं. तो मैं चर्चा करूंगा मीमांसा के न्याय क्या है, ये हम सब जानते हैं. देखिए मैंने यहाँ कुछ न्यायों को यहाँ लिया है केवल चर्चा करने के लिए. पहला न्याय यहाँ अरुंधति न्याय कहा गया है. हम सब जानते हैं कि वेदांत में एक अरुंधति न्याय की चर्चा की जाती है, और अरुंधति न्याय का अर्थ होता है कि अरुंधति नामक तारा को दिखाना है, और अरुंधति नामक तारा इतना सूक्ष्म है कि वह प्रथम दृष्टया देखने में नहीं आता है. इसीलिए जो गुरु होता है, जो दर्शक होता है, वह एक स्थूल तारे की ओर दिखा करके कहता है कि देखो यह अरुंधति
नामक नक्षत्र है या तारा है। फिर उसके बाद धीरे से कहता है, देखो यह अरुंधति नामक नक्षत्र, उसके पास जो टिमटिमा रहा है, थोड़ा कम चमचिला है, चमचमकीला है, उसको अरुंधति कहते हैं। धीरे धीरे अरुंधति से भिन्न स्थूलतम को दिखा करके, फिर स्थूल तर, फिर स्थूल तर, फिर स्थूल तर आते हुए जो नहीं, और जो सूक्ष्म तर जो जो तारा है उसको अरुंधति कहते हैं। अर्थात जो ग्रॉस से लेकर के शटल तक की ओर यात्रा है उसको अरुंधति न्याय कहते हैं। और हमारे शास्त्रों में इस शास्त्र का प्रयोग बार बार किया गया है। हम सब जानते हैं व्हाट इज आत्मन, आत्मा क्या है, तो सबसे पहले चर्चा तैत्तिरीय उपनिषद में कहा कि अन्नमय जो शरीर है वही आत्मा है, और अन्नमय शरीर को आत्मा के रूप में चर्चित करते हुए, प्रतिपादित करते हुए यह व्यवस्था किया जाता है, अन्नमय शरीरम आत्मा। अब शिष्य जब जब ये समझता है कि अन्न शरीर अन्नमय शरीरम एव आत्मा, स्थूलम शरीरम एव आत्मा, तब धीरे से शिक्षक कह देता है, नहीं, अन्नमय शरीर को आत्मा के रूप में मैंने तुम्हारे सामने प्रतीत किया है, प्रतिपादित किया है, पर ये भी तो देखो उस आत्मा को अनादि और अनंत कहा गया है, फिर देखो क्या यह शरीर अनादि और अनंत है। तो शिष्य अपने अनुभव के आधार पर ही ये जान जाता है कि यद्यपि अन्नमय शरीर को आत्मा के रूप में प्रतिपादित किया जा रहा है, लेकिन यह अन्नमय शरीर अनादि और अनंत नहीं है, इस वजह से अन्नमय शरीर को आत्मा नहीं माना जाता है। तो शिष्य के अंदर स्वाभाविक जिज्ञासा हो जाती है, फिर किसे आत्मा कहते होंगे, तब कहते प्राणमय शरीर, प्राणमय शरीर भी आत्मा है। जब इसके इसका प्रतिपादन अच्छी तरह से कर दिया जाता है, अंत में कह दिया जाता है कि प्राणमय शरीर आत्मा कैसे हो सकता है, क्योंकि जिसको आत्मा कहा गया है उसको अनादि और अनंत कहा गया है, प्राणमय शरीर की भी उत्पत्ति होती है और उसका भी नाश होता है। तो इस तरह से धीरे धीरे हम प्राणमय शरीर से आनंदमय शरीर तक की आत्मत्व की व्यवस्था करते हैं, और अंत में यह निर्णय देते हैं प्राणमय शरीरम न अन्नमय शरीरम न आत्मा, प्राणमय शरीरम न आत्मा, विज्ञानमय शरीरम न आत्मा, मनोमय शरीरम न आत्मा। अब इतने चार के आत्मत्व का निराकरण नेति नेति से हम करते चले गए, और अंत में कहते आनंदमय आत्मा, अर्थात क्या आनंदमय जो है वह आत्मा है। तो वेदांत की दृष्टि में और रामानुज के वेदांत में यही अंतर है, शंकर के वेदांत में आनंद आत्मा और रामानुज के वेदांत में आनंदमय आत्मा। तो शंकर वेदांत में और आगे जाकर के कहते हैं कि आनंदमय जिसको आप आत्मा कह रहे हो उसका भी बिगिनिंग पॉइंट है और एंड एंड पॉइंट है, जिसका भी बिगिनिंग पॉइंट है और जिसका भी एंड पॉइंट है उसको आत्मा नहीं कह सकते हैं। देखिए दो तरह के शब्द होते हैं, हम सब जानते हैं, एक है शरीर एक है आत्मा। शरीर का अर्थ होता है शीर्यते इति शरीरम, जो एक दिन नहीं रहता है उसको शरीर कहते हैं, और आत्मा का अर्थ होता है अतति निरंतरम गच्छति इति आत्मा। इसलिए संसार में वेदांत की दृष्टि से दो ही तरह प्रकार के तत्व हैं, एक को आप आत्म तत्व कहते हैं, एक को आप शरीर तत्व कहते हैं। शरीर तत्व ब्रह्म से अतिरिक्त, आत्मा से अतिरिक्त जो कुछ भी है उसको आप शरीर गिन सकते हैं। इसीलिए अन्नमय से लेकर के पहले आप स्थूल शरीर कहते हैं, फिर सूक्ष्म शरीर कहते हैं, फिर कारण शरीर कहते हैं। इनमें सूक्ष्म के आगे भी शरीर है, स्थूल के आगे भी शरीर है, कारण के आगे भी शरीर है। अर्थात जिसको हम स्थूल कहते हैं वह भी एक दिन शीर्ण हो जाता है, जिसको हम सूक्ष्म कहते हैं वह भी एक दिन शीर्ण हो जाता है, जिसको हम कारण कहते हैं वह भी एक दिन शीर्ण कहते हैं। इसीलिए दो तरह का ब्रह्म है, एक कार्य कार्य ब्रह्म, एक कारण ब्रह्म। तो कार्य ब्रह्म भी ब्रह्म नहीं है, कारण ब्रह्म भी ब्रह्म नहीं है। इसका मतलब कार्य कारण विलक्षणम ब्रह्म, और वो कार्य कारण विलक्षणम ब्रह्म क्या होता है, वो आनंद होता है, आनंदो ब्रह्मेति व्यजानत। अब ये कैसे जाना, तो अरुंधति न्याय से। इसी अरुंधति न्याय को स्थूल अरुंधति न्याय कहते हैं, इसी अरुंधति न्याय को अरुंधति प्रदर्शन न्याय भी कहते हैं, ये न्याय है। तो मीमांसा के प्रसंग में विशेष रूप से इन न्यायों की चर्चा की जाती है, और इन न्यायों का संदर्भ केवल एक कल्चर से या एक परंपरा के टेक्स्ट से नहीं है, एक परंपरा की ज्ञान विधा से नहीं है, बल्कि न्याय इन दी वर्ल्ड की जब बात बात करते हैं, इसका मतलब संसार की किसी भी संस्कृति में पनपने वाले लोग अपनी अपनी संस्कृति के संदर्भों को समझने के लिए अरुंधति न्याय का प्रयोग कर सकते हैं। दूसरा एक न्याय है एक वृंतगत फलद्वय न्याय, इसकी प्रसिद्धि इसकी चर्चा बार बार की जाती है। यहाँ संभवतः सच्चिदानंद जी बैठे हुए हैं, न्याय में और व्याकरण शास्त्र के ग्रंथों में इसकी चर्चा बार बार की जाती है। अर्थात जैसे धातु का अर्थ फल है और व्यापार है, एक
एक पक्ष है, दूसरा पक्ष है धातु का अर्थ फल सहित व्यापार है, तीसरा पक्ष है धातु का अर्थ केवल फल मात्र है, चौथा पक्ष है धातु का अर्थ व्यापार मात्र है। पहली चर्चा यह है कि जो जो धातु का अर्थ फल और व्यापार को मानते हैं, तो वहां ये प्रश्न होता है कि एक शब्द के दो अर्थ कैसे होते हैं, एक शब्द की शक्ति तो एक एक शब्द की प्राइमरी पावर एक ही अर्थ में हो सकती है, तो वह प्राइमरी पावर कैसे दो अर्थ में हो सकती है। तो वो कहते हैं एक वृंत फलगत द्वय न्याय, अर्थात जैसे वृक्ष की एक टहनी में दो फल लगे रहते हैं, इसी तरह से एक शब्द में दो अर्थ लगे रहते हैं, इस तरह से दो शक्ति एक शब्द में कही जाती है, और इस प्रिंसिपल को कहते हैं एक वृंतगत फलद्वय न्याय। कई बार ये कहा जाता है कि एक ही बार में एक शब्द में दो प्रकार की शक्तियां नहीं मानी जा सकती हैं, अर्थात अभिधा शक्ति प्राइमरी पावर ऑफ द वर्ड एंड द सेकेंडरी पावर ऑफ द वर्ड एंड द सजेस्टिव पावर ऑफ द वर्ड, इन वन सेम वर्ड यू कैन नॉट हैव थ्री पावर्स, ऐसा कहा जाता है। अच्छा, एक एक ये सिद्धांत है। अब एक दूसरा है आकाश मुष्टि हनन न्याय, अर्थात जैसे आकाश में हम मुट्ठी को फैलाते हैं, अर्थात आकाश में मुट्ठी मारते हैं, तो वो एक निरर्थक कर्म है, किसी भी ऐसे कार्य की जिसका कोई फलोत्पत्ति नहीं है, अर्थात निरर्थक कार्य को आकाश मुष्टि हनन न्याय कहते हैं। अच्छा, दूसरा सूची कटाह न्याय, ये बहुत प्रसिद्ध है, हम सब जानते हैं कि जो क्या कहते हैं उसको, जो जुलाहा होता है, जुलाहा नहीं, क्या कहते हैं उसको, लोहा, लोहार होता है, वो जब विभिन्न प्रकार के पात्रों का निर्माण करता है और बड़े किसी कढ़ाई का निर्माण कर रहा है, कोई व्यक्ति आता है और कहता है कि मेरे लिए तो सुई बनानी है, सुई बनाने में उसको 5 मिनट लगेंगे, 10 मिनट लगेंगे, तो ऐसे कार्य को जो अल्प समय में संपादित किया जा सकता है, ऐसे कार्य के लिए दीर्घ समय में किए जाने कार्य वाले कार्य को थोड़ी देर के लिए स्थगित कर दिया जाता है, इसको कहते हैं सूची कटाह न्याय। सूची माने निडल और कटाह माने कढ़ाई। और एक और न्याय है स्थूणा निखनन न्याय। अब इसको क्या कहते हैं स्थूणा निखनन न्याय, स्थूणा का अर्थ होता है खंबा, अर्थात जब हम खंबे को गाड़ते हैं तो और जितना गड्ढा करते जाते हैं खंबा और ज्यादा स्थिर होता चला जाता है, अर्थात किसी भी प्रतिपाद्य को किसी भी वस्तु को दृढ़ता से प्रतिपादित करने के लिए स्थूणा निखनन न्याय का प्रयोग किया जाता है, अर्थात जितना अधिक मीठा डालेंगे उतना अधिक, जितना अधिक गुड़ डालेंगे उतना अधिक मीठा होता चला जाएगा, ऐसा जो भाषा में एक्सप्रेशन होता है उसको स्थूणा निखनन न्याय कहते हैं। अब इसमें से कुछ न्यायों की मैं चर्चा करता हूँ, ठीक है। एक है विश्वजित न्याय, अब ये मीमांसा का विशेष पक्ष है। देखिए दो तरह के स्टेटमेंट्स होते हैं, एक को कहते हैं विधि वाक्य, एक को कहते हैं अर्थवाद वाक्य, और ये कहा जाता है कि फॉर एवरी विधि वाक्य देर इज सम अर्थवाद वाक्य। जैसे हमें वायु देवता याग को संपादित करना चाहिए, एक ऐसा वैदिक वाक्य है, अर्थात वायु देवता का वायुर्वायु क्षेपिष्ठा देवता वायु देवता का याग, उस याग को संपादित करने के लिए वायुर्वायु क्षेपिष्ठा देवता, यह अर्थवाद वाक्य है। अच्छा होता क्या है कि प्रत्येक वैदिक वाक्य में प्रत्येक विधि वाक्य में फलश्रुति नहीं होती है, अर्थात एक विधि वाक्य है जैसे यजेत स्वर्ग कामा, इसी विधि वाक्य में फल का निर्देश किया गया है, इसीलिए याग का फल क्या है स्वर्ग है, यह स्पष्ट रूप से कहा गया है, कहीं कहीं फल का श्रवण नहीं होता है, जिस विधि वाक्य में फल का श्रवण नहीं होता है उस विधि वाक्य के द्वारा किए गए विधि वाक्य के द्वारा बताए गए कर्म को करने का अनुष्ठित करने का फल क्या होता है, इसको जानना हो तो अर्थवाद वाक्य में हमें देखना चाहिए, अर्थात अर्थवाद वाक्य में जो फल बताया गया है वह फल ही विधि वाक्य का फल है, ये बताने का प्रयास किया कि कुछ वाक्यों में कुछ विधि वाक्यों में फल का निर्देश होता है तो उस विधि वाक्य का फल वही जानना चाहिए, कुछ विधि वाक्यों में फल का निर्देश नहीं होता है तो उन विधि वाक्यों के द्वारा बोध ही जिसको जानने के लिए उस विधि वाक्य के अर्थवाद वाक्य को देखना होता है, उस अर्थवाद वाक्य में फल का निर्देश होता है। लेकिन समस्या क्या होती है, कुछ ऐसे वैदिक वाक्य होते हैं, वेद के वाक्यों को केवल यहाँ उदाहरण के रूप में लिया जा रहा है, किसी भी वाक्य की हम मीमांसा करते हैं
तो उसमें इस प्रिंसिपल का ध्यान रखना चाहिए। इसको मीमांसा में विश्वजित न्याय कहते हैं, अर्थात एक वाक्य है विश्वजिता यजेत, अर्थात विश्वजित नामक याग का संपादन करे। अब किसी भी श्रोता को यह जिज्ञासा हो सकती है कि विश्वजित नामक याग को संपादित करने का फल क्या है। अब इस विधि वाक्य में भी फलश्रुति नहीं है और इसके अर्थवाद वाक्य की भी फलश्रुति नहीं है, तो ऐसे में इस विधि वाक्य का फल क्या है, अर्थात विश्वजीत याग करने का फल क्या है, यह प्रश्न रह जाता है। मैंने यह निवेदन करने का प्रयास किया कि कुछ विधि वाक्यों में फल का निर्देश नहीं होता है, तो उन विधि वाक्यों के द्वारा जो विहित कर्म है उन कर्मों का फल क्या है, यह प्रश्न कि इसकी जिज्ञासा बनी रहती है। तो ऐसे विधि वाक्यों, ऐसा कहा जाता है जिसको अपने गोत्र का ज्ञान नहीं है उसके बारे में एक निर्णय दिया गया है कि उसको अपना गोत्र कश्यप लिखना चाहिए। मान लीजिए कि कोई भरद्वाज गोत्र का है, कोई वशिष्ठ गोत्र का है, अलग अलग गोत्र में उत्पन्न हुए लोग उन गोत्रों के नाम से जाने जाते हैं, लेकिन किसी व्यक्ति का कोई गोत्र नहीं है, उस व्यक्ति को किस गोत्र का माना जाए, तो एक शास्त्रीय व्यवस्था यह है उसको कश्यप गोत्र का माना जाना चाहिए। इसी तरह से जिन वाक्यों में फलश्रुति है उन वाक्यों से बोधित कर्मों का वह फल है, जिन वाक्यों में फलश्रुति नहीं है उन वाक्यों के अर्थवाद वाक्यों में जो फलश्रुति कही गई है वह फल है। लेकिन कुछ ऐसे वैदिक वाक्य मिलते हैं जिसमें जिनमें विधि वाक्य में भी फलश्रुति नहीं है और अर्थवाद वाक्य में भी फलश्रुति नहीं है, उनके संबंध में यह जानना चाहिए स्वर्ग ही फल है। अर्थात जिन जिन वाक्यों में फल का निर्देश नहीं है उन वाक्यों से बोधित कर्म का फल क्या है, तो मीमांसा का प्रिंसिपल है स्वर्ग फल है। क्योंकि आइडिया यह है कि प्रयोजनम अनुद्देश्य मंदोपि न प्रवर्तते, अर्थात मंद से मंद बुद्धि वाला व्यक्ति भी निष्प्रयोजन किसी कार्य को करता नहीं है। एक सुबुद्धि संपन्न श्रोता को वेद ने संबोधित करते करके कहा कि विश्वजिता यजेता, विश्वजीत नाम का याग करिए, तो उसके मन में सबसे पहले प्रश्न होगा क्यों करूं इस विश्वजीत नामक याग को, फल क्या है। जब उसको फल कोई नहीं बताया गया तो उसको ये जानना चाहिए कि स्वर्ग फल है। अब स्वर्ग को ही फल के रूप में क्यों जानना चाहिए, तो इसके लिए एक सामान्य जो साइकोलॉजिकल व्यवस्था है उसको कहते हैं सर्वाभिलषितत्वेन स्वर्ग फलम कल्प्यताम, अर्थात स्वर्ग सुख विशेष का नाम है। हम जब हमारे प्रत्येक कर्म का उद्देश्य अंततः जाकर के सुख ही होता है, आनंद ही होता है, इसीलिए वेद ने हमें किसी कर्म को करने का निर्देश दिया लेकिन वेद ने हमें उस कर्म का फल नहीं बताया, तो हमें क्या जानना चाहिए। निश्चित रूप से वेद ये मान के चल रहा है कि इसका फल स्वर्ग है, इसको कहते हैं विश्वजीत न्याय। अब ये देखने की बात है कि देर आर थाउजेंड्स एंड थाउजेंड सेंटेंसेस इन दी ब्राह्मण पोर्शन ऑफ द वेदा विच डू नॉट हैव फलश्रुति, तो फॉर दोज सेंटेंसेस फॉर ऑल दोज सेंटेंसेस तो जो क्वेश्चन रह जाता है व्हाट इज द फल ऑफ फॉर दी एक्शंस परफॉर्म्ड बाय दी फॉलोइंग दी दोज सेंटेंसेस, उन सेंटेंसेस के बारे में हमें विश्वजित न्याय का पालन करना चाहिए, अर्थात उन सभी कर्मों का फल क्या है, स्वर्ग है। अर्थात एक और न्याय है खले कपोत न्याय। अभी देखिए इसका थोड़ा सा शास्त्रीय संदर्भ है, इसका शास्त्रीय संदर्भ है खले कपोत न्याय। हम सब जानते हैं एक मीमांसा का संदर्भ है, थोड़ा टेक्निकल तो हो जाएगा लेकिन मीमांसा में एक प्रकार के वाक्यों को कहते हैं उत्पत्ति विधि और दूसरे प्रकार के वाक्यों को कहते हैं गुण विधि। अर्थात उत्पत्ति विधि से कर्म मात्र का निर्देश होता है, कर्म स्वरूप मात्र बोध को विधि ही उत्पत्ति विधि। अर्थात जिन विधि वाक्यों के द्वारा किसी कर्म के स्वरूप मात्र का कथन किया जाता है उन वाक्यों को विधि वाक्य कहते हैं। जैसे अग्निहोत्रम जो होती, व्हाट डज दिस सेंटेंस प्रिस्क्राइब, दिस सेंटेंस प्रिस्क्राइब्स द परफॉर्मेंस ऑफ द याग नोन एज अग्निहोत्र। अग्निहोत्र इज वन फॉर्म ऑफ याग, सो इट परफॉर्म द अग्निहोत्र याग। अब इसमें केवल जो है केवल कर्म मात्र का विधान किया गया है, लेकिन कर्म का विधान कैसे किया जा सकता है, उसके लिए उन्होंने कहा कि प्रत्येक कर्म को प्रत्येक याग याग को उसमें क्या होता है, उसमें द्रव्य और देवता का कथन किया जाता है। कर्म में द्रव्य की अपेक्षा होती है, देवता की अपेक्षा होती है, अर्थात इस याग को किस द्रव्य से संपन्न किया जाए, इसको कहते हैं द्रव्याकांक्षा। और इस
का देवता कौन है, उसको कहते हैं देवता कांक्षा। व्हेनेवर देयर इज ए टॉक अबाउट द याग, देयर आर टू टाइप्स ऑफ आकांक्षा। द फर्स्ट आकांक्षा इज द द्रव्य आकांक्षा एंड द सेकंड आकांक्षा इज देवता आकांक्षा। अब जब अग्निहोत्रम जो होती कहा गया है, तो सबसे पहले आकांक्षा होती है कि वो क्या द्रव्य है जिनसे कि अग्निहोत्र का निष्पादन करना है। तब देर आर मेनी सेंटेंसेस, दधना जुहोति, पयसा जुहोति, इस तरह के 10-12 सेंटेंसेस हैं। अब ये कि दधी से या करो, दही से या करो, तो दही जो है वह द्रव्य हो जाता है, पयस द्रव्य हो जाता है। अब देखिए फर्स्ट टाइप ऑफ सेंटेंस, अग्निहोत्रम जो होती दी एग्जाम्पल ऑफ दी उत्पत्ति विधि, एंड दधना जो होती, पयसा जो होती, दी सेंटेंसेस आर द एग्जाम्पल्स ऑफ गुण विधि। अब यहाँ चर्चा का विषय हो जाता है कि दधना जो होती, पयसा जो होती आदि को हम उत्पत्ति विधि क्यों नहीं मान सकते हैं। अब वेदांत मीमांसा में क्या होता है कि वन एक्ट शुड प्रोड्यूस वन अदृष्ट, अर्थात वन परफॉर्मेंस ऑफ वन याग प्रोड्यूसेस वन रिलीजियस मेरिट। ये दिस इज द मैथमेटिक्स, सिंपल मैथमेटिक्स। सो यू कैन नॉट हैव टू अदृष्टाज परफॉर्मिंग वन एक्ट। आई एम परफॉर्मिंग द अग्निहोत्र याग। सो अग्निहोत्र याग प्रोड्यूसेस फॉर मी ओनली वन अदृष्ट। आई कैन नॉट एक्सपेक्ट टू अदृष्टाज फ्रॉम वन परफॉर्मेंस। ये आइडिया है। तो अब इसमें क्या हो जाता है कि अग्निहोत्र को कर दिया, फिर कहते हैं दधना जो होती, फिर दही से अग्निहोत्र करो तो एक एक अदृष्ट की उत्पत्ति हो गई, फिर दूध से अग्निहोत्र करो तो दूसरा अदृष्ट उत्पन्न हो गया, फिर उसके बाद में आपने चावल से अग्निहोत्र किया तो तीसरा अदृष्ट उत्पन्न हो गया। इसका मतलब वन एक्ट, वन परफॉर्मेंस ऑफ वन एक्ट इज प्रोड्यूसिंग मेनी अदृष्टा, दैट बिकम्स ए फॉल्ट। तो ऐसे में अनेक अदृष्ट कल्पना ये अन्यायी है। एक दृष्ट के संभव होने पर अनेक अदृष्टों की कल्पना नहीं करनी चाहिए, ये वाक्य है। अब यहाँ देखिए अग्निहोत्र का संपादन किया जा रहा है, अब फिर दही से संपादन किया जा रहा है तो एक अदृष्ट उत्पन्न हुआ, फिर पयस से संपादन किया जा रहा है तो दूसरा अदृष्ट उत्पन्न हुआ। जिस जिस द्रव्य से हम अग्निहोत्र का संपादन करेंगे, अग्निहोत्र के द्वारा उस अदृष्ट की उत्पत्ति होगी। ऐसे में अनेक अदृष्टों की कल्पना करनी पड़ जाती है। तो ऐसे में यह सिद्धांत खले कपोत न्याय, ये हमारे रेस्क्यू के लिए आता है। ये एक तरह का सेंटेंशियल इंटरप्रिटेशन है। वो क्या कहते हैं कि देखिए, एक ऐसे अनाज की बालियां जहां कूटी माड़ी जाती है, अनाज की बालियां जहां होती है उसको खल कहते हैं, हम खलियान कहते हैं। खलियान में अन्न फैलाए जाते हैं और उन खलियान में फैलाए गए अन्न पर अनेक पक्षी, अल्प वयस्क पक्षी, वयस्क पक्षी और वृद्ध पक्षी सब एक साथ आकर के बैठ जाते हैं। इसका मतलब क्या हो गया कि अग्निहोत्रम जो होती, इस वाक्य के द्वारा जिस कर्म का विधान किया गया है, जिस अग्निहोत्र कर्म का विधान किया गया है, उस अग्निहोत्र कर्म के संबंध में ये जितने भी सेंटेंसेस है, दधना जो होती, पयसा जो होती इत्यादि सारे वाक्य आकर के एक साथ गिर पड़ते हैं, और एक साथ गिर पड़ते हैं और कह देते हैं दही से, दूध से, अनाज से, चावल से अग्निहोत्र कर्म का अनुष्ठान करें। इस तरह से इट बिकम्स वन सेंटेंस, और इस तरह से अग्निहोत्र से केवल एक अदृष्ट की उत्पत्ति होती है। और इस व्यवस्था को शास्त्र में खले कपोत न्याय कहते हैं, और इस न्याय का प्रयोग हमारी शास्त्रीय व्यवस्थाओं में बार बार किया गया है, अर्थात न्याय में भी किया जाता है, मीमांसा में भी किया जाता है। इस तरह से हमें ये जानना चाहिए। तो हमने ये जानने का प्रयास किया। एक बात में कुछ कुछ मिनट्स बचे हैं, वो मीमांसा का एक प्रिंसिपल है, वो है न्याय आख्यातानाम अर्थम ब्रुवताम शक्ति ही सहकारिणी इति न्याया। ये देखिए अब क्या होता है कि फलश्रुति यागानुष्ठान में पुरुष को प्रवृत्त करती है। जब तक फल का ज्ञान पुरुष को नहीं होगा, वह पुरुष उस कर्म विशेष में प्रवृत्त नहीं होता है। अब अधिकारी ही वह कर्म करेगा तो यह फल उत्पन्न होगा, न कि अनाधिकारी। अर्थात
वैदिक वाक्यों में अधिकारी का वर्णन किया जाता है, अर्थात जैसे एग्जाम्पल है, बार बार उसको कोट किया जाता है, राजा राजसूयेना स्वराज्य कामः यजेत। इस सेंटेंस को हम देखते हैं, अर्थात जिसको स्वराज्य की कामना है वह व्यक्ति राजसूय याज्ञ करे, याग करे। अब एक व्यक्ति है जो राजसूय याग को संपन्न करता है लेकिन उसको स्वराज्य की प्राप्ति नहीं होती है, एक व्यक्ति है जो राजसूय याग को संपन्न करता है उस व्यक्ति को स्वराज्य की सिद्धि हो जाती है। फिर से बताने का प्रयास करूं, एक व्यक्ति ने राजसूय याग किया और उसको स्वराज्य की प्राप्ति हो गई, एक व्यक्ति ने राजसूय याग किया उसको स्वराज्य की प्राप्ति नहीं हुई। क्यों? एक अधिकारी है और एक अनधिकारी है। अधिकारी कौन है? तो उसमें सेंटेंस को देखना चाहिए, राजा राजसूयेना स्वराज्य कामो यजेत, अर्थात स्वराज्य की कामना मात्र अधिकारिता नहीं है, राजा होना चाहिए, क्षत्रिय होना चाहिए। कोई राजा या कोई क्षत्रिय व्यक्ति स्वराज्य काम होगा, इसका मतलब दो है, उसको राजा होना होगा, स्वराज्य काम होना होगा, तब उसके द्वारा जो अनुष्ठित जो राजसूय याग है उससे इससे स्वराज्य की उत्पत्ति होती है, अन्यथा नहीं होती है। अब इसमें ये कहा गया है कि यहाँ राजा शब्द और स्वराज्य शब्द दोनों सुने गए हैं, ये अधिकारी के विशेषण है। कर्म जन्य फल स्वाम्य बोध को विधि अधिकारी विधि, अर्थात किस कर्म का फल क्या है यह उसकी अधिकारिता के ज्ञान से हो सकता है। लेकिन कई बार क्या होता है कि सेंटेंस में अधिकारिता का कथन किया हुआ नहीं रहता है, इसीलिए कहते हैं कि दो तरह के विशेषण होते हैं, एक श्रुत विशेषण एक अश्रुत विशेषण। कुछ कुछ विशेषण वाक्य में नहीं कहे जाते हैं लेकिन हमें वाक्य का अर्थ करते हुए उन विशेषणों को भी साथ में ले लेना चाहिए, उसके लिए कहते हैं आख्यातानाम अर्थम रूपदाम शक्ति सहकारिणी, ऐसा कहा जाता है। और इसके लिए डिफरेंट एग्जांपल्स हैं, हमें ये देखना है कि जैसे मान लीजिए कि याग को संपन्न करना है, याग को जब संपन्न करना है तो जो हवन कुंड है उसके आसपास में हमें घूमना भी होता है और उसमें हमें आंख से उस घृत को देखना भी होता है। जो व्यक्ति प्रज्ञा चक्षु है वो उस आज्ञा का वेक्षण नहीं कर सकता, अर्थात उस घी को जिससे याग संपन्न किया जा रहा है उसको देख नहीं सकता। तो कुछ सेंटेंस में भले ही नहीं कहा जाता है लेकिन कुछ विशेषण अधिकारी के नहीं कहे गए होते हैं, इसका मतलब उसको अपने हाथ पांव में शक्ति से संपन्न होना चाहिए, अर्थात जिस याग की चर्चा की जा रही है उस याग को संपन्न करने के लिए जो शारीरिक बल जो फिजिकल स्ट्रेंथ की आवश्यकता है उस फिजिकल स्ट्रेंथ को भी सहकारी कारण माना जाता है। ये सामान्य रूल है, मुझे याद आता है, मुझे वो रेफरेंस तो याद नहीं लेकिन कहीं न्याय शास्त्र में कहा गया है कि देखिए प्रमाता होने के लिए इन इन साधनों की आवश्यकता है, ठीक है, प्रमाता होने के लिए चक्षुष की आवश्यकता है, प्रमाता होने के लिए प्रमेय की आवश्यकता है, प्रमाता होने के लिए प्रमाण की आवश्यकता है। फिर कहा गया है लेकिन ये भी कहना अब क्या आवश्यक हो जाता है क्या कि प्रमाता होने के लिए व्यक्ति को जीवित भी होना चाहिए, प्रमाता होने के लिए व्यक्ति का जीवित होना तो स्वतः सिद्ध है, नहीं तो वो प्रमाता हो नहीं सकता। तो इसीलिए कहीं श्रुत विशेषण होते हैं कहीं अश्रुत विशेषण होते हैं। इस बात को कहने के लिए जो न्याय है वो है आख्यातानाम अर्थम प्रवताम शक्ति सहकारिणी। अब इसी तरह से अन्य अन्य न्याय भी बहुत सारे हैं और उन न्यायों का संदर्भ विशेष रूप से मीमांसा में है। मैंने एक ग्रंथ का अवलोकन किया, केटी पांडुरंग जी का मीमांसा दर्शन, तो उसमें उन्होंने कई सारे मीमांसा के न्यायों का द्वैत वेदांत में और अद्वैत वेदांत में और स्मृति ग्रंथों में किस किस तरह से एप्लीकेशन किया गया है उसकी चर्चा की है। एक न्याय है, जल्दी जल्दी में मैं इसका समाप्त करना चाहता हूँ, एक है सामान्य विशेष न्याय। सामान्य विशेष न्याय, द श्रुति स्टेटमेंट्स आर ऑफ टू काइंड्स, द जनरल श्रुति स्टेटमेंट्स एंड द पर्टिकुलर श्रुति स्टेटमेंट्स, ठीक है। तो अकॉर्डिंग टू द मैक्सिम नोन एज सामान्य विशेष न्याय, ए जनरल स्टेटमेंट इज रेस्ट्रिक्टेड टू ए पर्टिकुलर स्टेटमेंट, ठीक है, एक जनरल स्टेटमेंट इज रेस्ट्रिक्टेड टू ए पर्टिकुलर स्टेटमेंट। फॉर एग्जाम्पल अग्नि सोमियम पशुम आलभेत,
is a case of general statement. What is the general statement? I am taking the example from the Brahmana portion of the Veda, Agni Shomiyam Vashum Alabheda. This statement enjoins the offering of an animal in a sacrifice. Arthat, in a yaga, a pashu is sacrificed, a rule hai. Agni Shomiyam Vashum Alabheda. A general statement hai. So any pashu can be offered to a case of yaga. This was the idea. अब इस सेंटेंस को सुनते हैं अग्नि शुमियम पशुम यजेता हमें क्या अंडरस्टैंडिंग हो सकती है एनी एनिमल कैन बी ऑफर्ड इन दी गिवन याग ये हमें आइडिया हम फॉर्म कर लेते हैं लेकिन उसी प्रसंग में हम जब आगे चलते हैं तो कहा गया है कि वो एक गोट छाग छाग अर्थात गोट एनिमल Only goat animal is offered in the yaga. इसका मतलब क्या हो गया? The first type of statement is the general statement, and the second type of the statement is the particular statement. When there is a conflict between the general statement and the particular statement, we should always go by the particular statement. That was the rule in the Mimamsa. इसीलिए हमें क्या करना चाहिए कि suppose I am to perform ये yaga. And the general statement enjoins me an animal to perform the yaga. So I can perform the yaga by any animal. So that becomes a mistake. हमें क्या करना चाहिए? I should know the context in totality. I should not only stop कि general सूची statement को पढ़कर कि हमें stop नहीं करना चाहिए. We should look at the entire spectrum. और एंटायर स्पेक्ट्रम को जब हम जानते हैं एंटायर पैसेज को जानते हैं तो देर इज ए कॉन्टेक्स्ट उसमें कहा गया कि पर्टिकुलर याद नियम की भी बात की गई तो उसके बाद जब मैं पूरे संदर्भ को जानता हूँ इफ आई नो ये सेंटेंस इफ आई डू नॉट द मीनिंग ऑफ द सेंटेंस इन टोटैलिटी आई एम ऑलवेज मिस्टेकन इफ आई नो द मीनिंग ऑफ द सेंटेंस इन टोटैलिटी आई एम नॉट मिस्टेकन इफ आई एम नॉट मिस्टेकन आई नो वॉट इज द एग्जैक्ट द्रव्य फॉर परफॉर्मेंस ऑफ द कंसर्न यागा तो मैं छाग से याग करूंगा अब ये इस तरह से ये सामान्य विशेष न्याय कहलाता है एंड देयर इज उत्सर्ग अपवाद न्याय क्रिमेरियंस हैव डेवलप्ड दिस न्याय एंड दिस न्याय इज आल्सो यूटिलाइज्ड इन द मीमांसा दिस बिकम्स द मीमांसा प्रिंसिपल ऑफ इंटरप्रिटेशन उत्सर्ग अपवाद न्याय इसमें भी हम जानते हैं कि देयर आर टू टाइप्स ऑफ रूल्स जनरल रूल एंड द एक्सेप्शनल रूल So exceptional rules or general rules may say we should always go by the exceptional rules. There is a statement, there is a Vedic statement, Ma Hinsyat Sarva Bhutani. That no animal, no prani is to be killed. This is the commandment of the Veda. So the Vedic commandment is one should not kill any animal. And there comes another Vedic commandment. And what is that Vedic commandment? Agni Shomiyam Pashum Alabheda. हमने अभी अभी देखा कि Agni Shomiyam. In the context of the Yaga, a Pashu is offered. इसका जब तक unless I kill an animal, I cannot offer it to a Yaga. तो इसका मतलब क्या हो गया? The general rule, the औत्सर्गिक व्यवस्था क्या है? No animal should be killed. And then exceptional rule क्या है? In the context of the Yaga, animal can be killed. और दैट एनिमल इज छाग एनिमल इसका मतलब ऐसे में हमें इफ आई नो द रूल्स इन टोटैलिटी आई विल नेवर मिस्टेक कमिट एनी मिस्टेक इसलिए इसको कहते हैं उत्सर्ग अपवाद न्याय व्याकरण में इसको बहुत कहा गया नाउ एक क्वेश्चन आता है कि व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन सामान्य विशेष मैक्सिम एंड उत्सर्ग अपवाद मैक्सिम्स ये जानना चाहिए कि देयर आर टू टाइप्स ऑफ एक्सिम्स द फर्स्ट एक्सिम इज नोन एज सामान्य विशेष एक्सिम एंड द सेकंड एक्सिम इज नोन एज उत्सर्ग अपवाद एक्सिम दोनों में इंक्लूजन होता है ये दोनों में एक्सक्लूजन होता है लेकिन व्हाट टाइप ऑफ एक्सक्लूजन इसको जानना चाहिए कि अंडर द सामान्य विशेष मैक्सिम द पर्टिकुलर इज ऑब्जर्व एंड अंडर द उत्सर्ग अपवाद मैक्सिम ए पर्टिकुलर इज एक्सक्लूडेड इसका मतलब पहले में पर्टिकुलर का ग्रांट किया जाता है दूसरे में पर्टिकुलर को एक्सक्लूड किया जाता है इस तरह से उत्सर्ग अपवाद न्याय है एंड देर इज ए बिग न्याय और ये दिस इज द कॉन्ट्रीब्यूशन ऑफ द मीमांसका श्रुति प्राबल्य अधिकरण न्याय अब ये केवल टेक्स्ट के संदर्भ में नहीं है किसी भी संदर्भ में है कि मेनी टाइम व्हाट हैपेंस यू फाइंड ए सिचुएशन ऑफ कॉन्फ्लिक्ट
between a shruti statement and a smriti statement. So which statement is superior statement between the shruti statement and the smriti statement? श्रुति स्मृति एंड आचार, ये सब के सब हमारे लिए प्रमाण है. कर्म के संबंध में प्रमाण क्या है? श्रुति भी है, स्मृति भी है, आचार भी है. अब इनमें से सबसे अधिक प्रबलता किसकी है? बिटवीन द टू श्रुति, वन श्रुति इज बलवान एंड वन श्रुति इज अबलवान. एंड बिटवीन द श्रुति एंड द स्मृति, श्रुति इज बलवत्तर, ऐसा कहा जाता है. तो सपोज द श्रुति स्टेटमेंट आस्क अस to perform a particular act, and the smriti statement asks us to perform another action. So what action is to be performed? Shruti statement is asking me to go to university, and the smriti statement is asking me to stay home. So what should I do? So I should always go by this shruti statement. इसको कहते हैं श्रुति प्राबल्य अधिकरणम. इसको लॉजिकली वहां प्रस्तुत किया गया है. अब इसका एक मीमांसा का एग्जाम्पल भी है, और उसको औदुम्बरीम स्मृत्वा उपगायेत. अब थोड़ा कम समय है, इसको हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं. अनदर न्याय इज नोन एज उपक्रम अधिकरण न्याय, उपक्रम अधिकरण न्याय. एंड लेट अस कम टू उपक्रम अधिकरण न्याय. समटाइम्स देयर इज ए कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन टू स्टेटमेंट्स. Sometimes there is conflict between, ये तो conflict resolution maxims है ये सब के सब. तो इस conflict resolution में क्या हो जाता है कि एक है statement at the commencement of the text, और दूसरा है statement in the end of the text. The beginning portion of the sentence or beginning portion of the text says me to perform particular act, and the end portion of the text ask me to perform another particular act. So which statement should I go by? This becomes the problem. उसके लिए कहते हैं according to this axiom, उपक्रम का मतलब होता है आरंभ. According to the maxim known as उपक्रम अधिकरण न्याय, the statement that falls at the commencement of the text will win over. ग्रामर में होता है कि कौन सा रूल प्रिवेल करेगा और कौन सा रूल पीछे हट जाएगा. तो मीमांसा में भी यह रूल है कि टेक्स्ट के आरंभ में जो वाक्य ने कहा है उस वाक्य को फॉलो करना है. अगर टेक्स्ट के आरंभ में कहे हुए वाक्य में और टेक्स्ट के अंत में कहे हुए वाक्य में कोई कॉन्फ्लिक्ट है तो. अच्छा, एक रूल क्या है? योगात रूढ़िर बलीयसी, ये अक्रॉस द डिसिप्लिन्स का प्रयोग किया जाता है. देखिए कि सम वर्ड्स हैव वन मीनिंग, टू मीनिंग्स. वन मीनिंग इज द यौगिक मीनिंग एंड द सेकंड मीनिंग इज द रूढ़ मीनिंग. एक तो कन्वेंशनल मीनिंग है और एक एटिमोलॉजिकल मीनिंग है. तो कन्वेंशनल मीनिंग और एटिमोलॉजिकल मीनिंग मेरे सामने एक वाक्य के दो आए, तो विच मीनिंग शुड आई गो बाई? इट इज ऑलवेज द कन्वेंशनल मीनिंग दैट आई शुड गो बाई, ये रूल है. अब इसके लिए एग्जाम्पल दिया जाता है, और एग्जाम्पल ये है कि तो एक वाक्य है, ए वैदिक स्टेटमेंट प्रिस्क्राइब्स द परफॉर्मेंस ऑफ ए स्पेसिफिकलर एक स्पेशियल सेक्रीफाइस फॉर ए रथकार. रथकार शुड परफॉर्म दिस एक्शन, दिस इज द मीनिंग ऑफ अ वैदिक सेंटेंस. अब इसमें क्या प्रश्न होता है कि यहाँ रथकार किसको कहा गया है? रथकार शब्द के दो अर्थ होते हैं. रथकार इज द नेम ऑफ ए पर्टिकुलर कास्ट. तो ए मैन बिलोंगिंग टू दैट पर्टिकुलर कास्ट शुड परफॉर्म दिस यागा. दिस बिकम्स द मीनिंग ऑफ द फर्स्ट मीनिंग ऑफ द सेंटेंस. एंड देन रथकार शब्द का अर्थ अगर हम ले देते हैं, हु प्रिपेयर्स द रथ, हु मेक्स द रथ, वन हु मेक्स द रथ. अब ये दिक्कत, ये समस्या हो जाती है कि ये सेंटेंस का संबोधन कौन है, कि हु शुड परफॉर्म द यागा. ये अगर रथकार कास्ट का व्यक्ति इस याग को करेगा तो उसको फल मिलेगा, या रथ को बनाने वाला व्यक्ति इस याग को करेगा तो उसको फल मिलेगा. तो इसके लिए उन्होंने कहा योगात रूढ़िर बलीयसी, अर्थात जो एटिमोलॉजिकल मीनिंग है उस एटिमोलॉजिकल मीनिंग क्या अर्थ है? वन हु प्रिपेयर्स द चैरियट, रथ, वो अर्थ हो जाता है. दूसरा होता है वन मैन, ए मैन बिलोंगिंग टू द कास्ट ऑफ रथकार. तो ये
रूढ़ ही नहीं बोलिया जाना चाहिए, ऐसी मीमांसा की व्यवस्था है। तो इस तरह से बहुत सारे मैक्सिम्स हो जाते हैं। दो तीन मिनट्स और। आई एम टेकिंग फ्रॉम केटी पांडुरंगीज बुक। दो तीन मिनट में अपनी बात को समाप्त करता हूँ। वी नो दैट द नॉन डुअलिस्ट वेदांत ऑफ शंकरा क्लेम्स द फॉल्सिटी ऑफ द वर्ल्ड वर्ल्ड वी ऑल्सो नो इन कॉन्ट्रेरी टू दिस दैट द फॉलोअर्स ऑफ द्वैत वेदांत एक्सेप्ट द रियालिटी ऑफ द वर्ल्ड एंड और द द्वैत द्वैतिन्स परसेप्शन प्रिवेल्स ओवर द श्रुति and for the Advaita Vedantins, Shruti prevails over the perception. अब यहाँ द्वैत वेदांत में मीमांसा के न्यायों का प्रयोग किया गया है और मीमांसा के न्यायों का प्रयोग करते हुए ये बताने का प्रयास किया गया है कि श्रुति और प्रत्यक्ष में से प्रत्यक्ष ही बलवान होता है। श्रुति कहती है कि जगत नहीं है और प्रत्यक्ष कहता है कि जगत है, तो हमें वी शुड गो बाई दी प्रत्यक्ष। इसके लिए रूल है और वो रूल क्या है, वही उपक्रम प्रावल्य अधिकरण। इससे और इस तरह से डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्पल्स हैं, तो मैंने यहाँ 10-15 एग्जाम्पल्स यहाँ ग्रहण किए थे जिसमें द्वैत वेदांतिन्स ने हाउ दी द्वैतिन्स हैव यूटिलाइज दी मीमांसा मैक्सिम्स टू इंटरप्रेट दी वैदिक सेंटेंसेस एंड हाउ दी अद्वैत वेदांतिन्स have utilized the Mimamsa principles to come to the conclusion of Vedantic conclusions. और इस तरह से स्मृतिकारों ने और वैयाकरणों ने और वेदांतियों ने और डिफरेंट डिफरेंट वेदांतियों ने they have interpreted the Vedic sentences taking the recourse of the Mimamsa principles. So Mimamsa principles are utilized by the followers of different philosophical systems or to arrive at the meaning of the Vedic sentences. So I think mera samay yahi pura hota hai. Discussion ke liye hum samay ko rakh sakte hain. Main vishay ko bahut dhang se pratipadit nahi kar paya aur pehle 10-15 मिनट मुझे जुड़ने में समस्या हुई, मैं इसके लिए सबसे माफी चाहता हूँ और विशेष रूप से मुझे यहाँ आमंत्रित करने के लिए शैलेंद्र जी का, श्री प्रभा मैडम का बहुत बहुत आभार। सभी को वंदन, सभी को नमस्कार। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much for giving such a detailed exposition of the various nyayas. If I may just summarize in a minute, then for a couple of our colleagues here, there is a very interesting pedagogic principle that is used in nyaya. In nyaya and mimamsa, where the word nyaya is used as a principle. And I, in the book of Jacob that you were talking about, right, but many of the names are the same. So there are several hundred of these principles that one can come across, which are used both for material things and for spiritual things, for sacrifices as well as for the philosophical analysis. One of them, actually, if I may just start with an observation, I think, just to bring everybody on board, I must say one of those was an eye-opener for me. I had heard about Arundhati Nyaya. Arundhati Nyaya, by the way, is how you point to the Arundhati star, which is very faint, by referring to another star which is quite visible. So the mother or the teacher points to the brighter star and then says, Arundhati is right next to it. So you go, so this is a pedagogical principle from the gross to the subtle. And you do that for Brahman, that is the ultimate reality, by saying it's not the body, then it is not the prana or the breath, then it is not the mind, then it is not the intellect or the intuition,
And then ultimately, it is not even your own consciousness, it's beyond that. So that's the, so essentially this is a, I didn't realize that neti neti is really about negating the more gross principles and getting to the subtle principles. So this is just one of so many. The other one that is used is the andha pangu nyaya, right? That just as, so the consciousness and material universe are complementary. One is blind, the other one is lame, and the two have to work together. So there are numerous such principles, and Professor Bimali was kind enough to elucidate many of them, and essentially also talk about hermeneutics, that when there is a conflict of principles, how there are rules about what has precedence and what doesn't. So let me open up the floor to questions. Time is short, but yes, Professor Mishra. धन्यवाद बिमली जी, आपका व्याख्यान बड़ा अच्छा था और विश्वास साहब भी आप ओके ओके थैंक यू प्रोफेसर बिमली, योर लेक्चर वाज वेरी गुड बट आई हैव क्वेश्चन. यू पॉइंटेड इट आउट दैट इन केस देयर इज अ कॉन्ट्राडिक्शन बिटवीन श्रुति एंड स्मृति, इन दैट केस श्रुति विल फॉल. सो आई वुड लाइक टू आस्क यू वेरी सिंपली, if there is a contradiction between two shruti vakyas, what will be the case situation? What we will have to follow? As far as shruti, two shruti vakyas cannot contradict each other. That was the conclusion of the Mimamsakas. If I am confused, in the sense that two Shruti Vakyas are coming with two messages, then I am mistaken of the Shruti statement. I mean, no two Shruti statements can contradict each other. ये शायद मान, जैसे देखिए एक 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 है वेदम अधित्य स्नायात, दिस इज वन श्रुति स्टेटमेंट. और दूसरा श्रुति स्टेटमेंट क्या है कि वेद अध्ययन के पश्चात हमें क्या करना चाहिए, वेदार्थ विचार करना चाहिए. सपोज समटाइम्स वी एक्सप्लेन अवे दी श्रुति स्टेटमेंट्स रादर देन एक्सप्लेनिंग दी श्रुति स्टेटमेंट्स. तो इसका मतलब हमें अगर लगता है कि वन श्रुति ने एक बात कही, दूसरी श्रुति ने दूसरी बात कही, तो इसका मतलब हमें श्रुति के अर्थ को हमने ढंग से समझा नहीं है, ऐसा शायद कहना चाहिए यहाँ. कि अपेरेंटली हो सकता है कि दो श्रुति स्टेटमेंट्स दो बातों को कह रहे हैं, लेकिन दो श्रुति स्टेटमेंट्स दो बातों को नहीं कहते हैं, ऐसा मान के हमें चलना चाहिए. ओके, बट देयर आर मेनी केसेस वेयर एट वन प्लेस वेयर इट इज सेड दैट द वर्ल्ड इज मिथ्या, द वर्ल्ड इज नॉट रियल, एंड इन सम अदर प्लेसेस विश्वम सत्यम जगत सत्यम सत्यम बृहद्रथम सच मंत्रास आर आल्सो कमिंग. सो देयर आर addictions in these mantras, and also udite jo hoti anudite jo hoti in those sentences, and very well you can accommodate those mantras when it is said udite jo hoti anudite jo hoti. You can say you have to follow either this one or that one. So in that case you can very clearly make a distinction and you can remove the contradiction. And I think in the cases where which are actually factual statements in a sense, like Vishwam Satyam and when it is said Neha Nanasti Kinchan. So the Mimamsakas are very clever in this case because they have made it that all the Veda Mantra should be understood only proposing some kind of action. And all other mantras which are not talking about all the Veda parts are Vedas, which are not talking about any action, they should be made it with should be accommodated with those vidhi vakyas. But how is it good? Because there are different sentences, and one part is also where vidhi vakya is there, and also there are factual statements. So all those should be taken, and I think
In that case, the Mimans, the Advaitins, and other Vedantins are right that Vedas should not convey only action, rather they are also Siddharth Pratipadak. तो मुझे ऐसा लगता है कि जो सामंजस्य लाघव सार्थक या ये जो मीमांसा रूल्स ऑफ इंटरप्रिटेशंस हैं, इन इंटरप्रिटेशंस को आधार बनाकर हम चलेंगे तो शायद दो श्रुति स्टेटमेंट्स में विरोध हमें जो अपेरेंटली दिखता है वो विरोध नहीं रहेगा, ऐसा मुझे ऐसा लगता है. बाकी आप this question, I think that two statements that he himself quoted as illustration, this was ma hinsyat sarva bhutani agni shomiyam pashumala bheta. So there is apparent contradiction, but he used this rule utsargapavada nyaya, which is inclusive as well as exclusive. And he says that a particular will always be excluded and general rule will follow. So what is the general rule? Ma hinsyat sarva bhutani. And agni shomiyam pashumala bheta, that is a specific one. So general rule will prevail. I think to remove such apparent contradictions, these nyayas have been employed in Mimamsa. And I'm thankful to you, Professor Bimli. I suggested this topic to you and I knew. I told him that this is a very technical topic and nobody else can explain this. He was always referring to Mimamsa Nyaya Prakashan. This is a text which he has been reading. And also you mentioned the name of respected Professor K.T. Pandurangi ji. I had the fortune of being introduced to Mimamsa through him only. So I would request you to kindly show the book and tell me from where is it published so that those who can, who want to get introduced to Mimamsa, his style is very lucid, K.T. Pandurangi ji. And he has written many books on Mimamsa. So these technical topics which are employed in Shastra as well as from where is it published? Please, title of the book. This is, yeah, title of the book is Critical Analysis on Purva Mimamsa. This is a very famous book. So I have taken help from this book. So when I suggested this topic to him, I wanted to let it be known to scholars that in Indian tradition, Nyaya is very pervasively used. It is not only the Gautama Sutras which are known as Nyaya. The whole of Mimamsa is full of Nyayas. So Nyaya is a very pervasive term and it has many, many connotations. So this type of connotation which he has explained, I'm very thankful to you. You have very beautifully presented, but due to technical reasons, there was some problem. Thank you. मुझे भी यही लगता है कि ऑल कॉन्ट्राडिक्शंस आर ओनली अपेरेंट और इफ यू अप्लाई द मीमांसा प्रिंसिपल्स दोज कॉन्ट्राडिक्शंस आर रिमूव्ड. शायद मतलब इसका अर्थ यही होना चाहिए जो अंत में मैडम ने कहा. थैंक यू मैडम. थैंक यू. वन वन क्लैरिफिकेशन सर. जी रामन झा. जी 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 बताइए. Acharya Shankar says that Ved will not intervene in the area of other pramanas. Shruti satam api. So if Ved is not intervening in the world aspect of reality, then how can it be said that Pratyaksh is prabal and the Shruti is not prabal in that particular context when Dvaitin attacks? Professor Pandurangi has utilized many Mimamsa principles to show the superiority of perceptual cognition in comparison to the Shruti statements. Because for them, for the Dvaitins, Shruti statements are explaining whatever is known by the perception. So perceptual cognition is always the super cognition, and whatever the Shruti statements say only explain the perceived, I mean those things that are perceived are explained by the Shruti statements. That is why between the Shruti statement and the Pratyaksha, it is always the Pratyaksha that prevail over.
That was the idea. And his book, he has given many examples, many, maxims to prove this conclusion. You can refer to the next. Yeah, I have one more question. Yeah. You have explained this Arundhati Darshana Nyaya. And this Arundhati Darshana is also used as a ritual in the wedding ceremony. Am I right? Yes. So what is the significance of Arundhati Darshana in the wedding ritual? Kindly explain. Thank you. What is the significance of the Arundhati Darshana? In wedding ritual. Maybe for the Mimamsakas, it is the Arundhati Darshana that produces some unseen for the bride. I'm not sure. Yeah. But there must be some significance. It's one of the rituals in wedding. I'm not sure, madam. It is for the Mimamsakas, the product produce of the Adrishta is one of the most desirable result. The perceiving the moon Arundhati produces a religious merit for the bride. Yeah. Thank you. Maybe there are some other explanations, but I'm not sure. Yeah. Thank you, Professor Bimali. Now we request Professor V. Sagar Jain, who has been waiting patiently, to, if you would please turn on your video. And in the meantime, I will introduce you. Professor V. Sagar Jain is a professor of Darshan or philosophy in the Lal Bahadur Shastri Rashtriya Sanskrit Vishwavidyalaya in New Delhi. He has been focusing on Jain Darshan, Jain philosophy, and Jain Nyaya for over 25 years. And over the years, he's been decorated with many awards, including the Pushpadant Bhutabali Puraskar and the Upadhyaya Puraskar, and many others. So, Professor Jain, the floor is yours. Professor Jain, you're there. Professor Jain. Oh. Hello. Professor Jain? Yeah. Professor Jain? Yeah. Can you turn on your video? You're audible, sir? Yeah. Thank you. But we can't see you. Can't see? Yes. Yeah, I am trying again. Now? No? No. Aap chalu kar dijiye. You should begin. Do you have some slides that you want to show? 1 minute. One minute, please. Hello. Please start.
Hello. Hello, you may start, Professor Jain. Yeah, am I audible, madam? Yes, you are audible. And my camera is open or not? Don't worry about camera, you can start. Because if you put the camera on, then your voice will be affected. Yeah, good. Thank you. Respected chairperson and all delegates, scholars, Jain Nyay and all Nyay are my favorite topic, and I have given about 1000 lectures on this subject. I have written about 100 articles on Jain Nyay. I have written 2 books on Jain Nyay. First is Nyay Mandir, as well Nyay Deepika. This is Nyay Deepika, Pariksha Mukh Sutram, and another book is Jain Nyay Pradipika. This is my new book published from Bharatiya Gyanpeeth. So that today, first of all, I want to say that today I am very happy because of you are organizing a international workshop on Nyay and world. This is very, very important thing. This is very important program that we should organize again and again. Because I think there are so many problems in this world, and we can sort out all them by Nyay. Nyay, today Nyay is very decreasing. कुछ डिस्टरबेंस सा तो नहीं लग रहा है ना? मैं ठीक से, मुझे थोड़ा फील हो रहा है कि मैं ठीक से कुछ बात को आप तक पहुंच रही है मेरी बात? मुझे थोड़ा सा हाँ, थैंक यू. मुझे थोड़ा ऐसा लगा अभी कि कहीं कोई डिस्टर्ब, अगर कुछ हो तो आप मुझे बता दीजिएगा, वरना मैं अब थोड़ा सा कंटिन्यू करके अपनी बात को बोलता हूँ. और देखिए, अभी बिमली जी ने भी बहुत अच्छी बात कही, मैं बहुत प्रसन्न हुआ, उनका लेक्चर बहुत इम्पोर्टेंट था. और कल भी मैंने मैडम शशि प्रभा कुमार जी को भी सुना और बहुत अच्छा मुझे लग रहा है. मैं तो आज आपके बीच होता पर ये रास्ता बंद हो गया, वरना मैं वहाँ होता. और मैं ये चाहता हूँ कि आप ये जो न्याय पर काम कर रहे हैं इसको थोड़ा सा और वाइडली हम सोचें और इस पर कुछ वर्क करें. आज जो न्याय की स्थिति है, न्याय की जो पोजीशन है, वो बहुत गिरती जा रही है. न्याय के स्टूडेंट भी नहीं है, यूनिवर्सिटीज में भी हालत खराब हो रही है. और मुझे ऐसा फील होता है कि इसी के कारण हमारी फैमिली में, हमारी पर्सनल लाइफ में, हमारी सोसाइटी में प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं. न्याय हमको एक
न्याय हमको अच्छे तरीके से एक एक गुड वे देता है, हमको थिंकिंग का, हमें अच्छे से सोचने का एक तरीका सिखाता है, हमें अच्छे से बात को कहने का तरीका सिखाता है। मैंने जैन न्याय पर कुछ प्रैक्टिकल व्यू से आर्टिकल लिखे हैं, आप चाहेंगे तो मैं वो सब दे दूंगा। मेरी बड़ी इच्छा आप सबके साथ बैठने की है और इसको एक एक अच्छे ढंग से इस पर सोचकर कोई काम करने की है। मेरे दिमाग में कई योजनाएं हैं। मैंने एक आर्टिकल लिखा है कि न्याय विद्या की प्रगति आज कैसे हो, इस पर मैंने एक आर्टिकल लिखा है कि आज न्याय विद्या की प्रगति कैसे हो। ऐसे ही मैंने एक आर्टिकल लिखा है कि न्याय की डेली लाइफ में क्या यूटिलिटी है। जैसे मैंने एक मैडम शशि प्रभा जी का एक आर्टिकल पढ़ा था कि दर्शन शास्त्र की व्यावहारिक जीवन में क्या उपयोगिता है। मैं चाहता हूं हमको थोड़ा सा इसे व्यावहारिक बनाकर पेश करना होगा। हमारे डेली लाइफ में न्याय की बहुत बड़ी यूटिलिटी है, हमें उसे थोड़ा हाईलाइट करना पड़ेगा। जैसे कि केस, एक तो क्या होता है, विचार भेद होना मामूली बात है सोसाइटी में, राष्ट्र में डिफरेंट व्यूज होते ही हैं। कल आपने ही बताया, नैकोर मुनीर यस्य मतम न भिन्नम, कोई एक व्यक्ति ऐसा नहीं है जिसका मत सर्वथा दूसरे से मिलता हो। तो ऐसी स्थिति में न्याय शास्त्र हमको ये सिखा देता है, पहला पाठ, फर्स्ट लेसन क्या है न्याय का। न्याय को आज हम, आप जो ये वर्ड को लेकर के सोच रहे हैं, वो एक बहुत अच्छी बात है कि हम इसको पूरे दुनिया में कैसे अप्लाई करें, तो उसके लिए ये एक बहुत जरूरी चीज है कि जब भी कोई मतभेद हो तो उस मतभेद को हम मनभेद ना बनाएं, हम उसे ईगो प्रॉब्लम ना बनाएं, और बल्कि उसको तर्क से, युक्ति से हम संवाद करना सीखें। नहीं तो समाज में जो जो कलह होता है, जो विवाद होता है, इफ वी हैव बायस्ड, इफ वी हैव इमोशनलिटी, इफ वी हैव only faith or blind faith, then we can't see the truth. What is the truth? So nyaya is very helpful for valid knowledge. We can achieve a right knowledge, proper knowledge, valid knowledge. Our perception may be different, but what is the truth, we can judge, we can decide by analyzing. इस तरह से बहुत सारी, मैं अभी आपको जैन एपिस्टोमोलॉजी पर तो कुछ बात कहूंगा, मैंने उस पर एक आर्टिकल आपको भेज भी दिया है। अभी मैंने जैन एपिस्टोमोलॉजी, जैन न्याय की बेसिक नॉलेज पर एक आर्टिकल इंग्लिश में भी लिखा है और एक हिंदी में भी लिखा है, और दोनों आर्टिकल मैंने मेहता जी को मेल पर भेजे हैं, तो आपको मिल जाएंगे, आप चाहें उन्हें देख सकते हैं। लेकिन एक इतनी बड़ी इंटरनेशनल वर्कशॉप हम न्याय और वर्ल्ड को लेकर कर रहे हैं, तो मैं अपने हृदय के भावों को कहने से अपने को नहीं रोक पा रहा हूं कि ऐसे में ये जो न्याय की
हालात आज बन रहे हैं इनमें आप कुछ सुधार कर सकते हैं, बहुत बड़ा आपका इंस्टीट्यूट इसमें कुछ बड़ा स्टेप उठाए और कोई एक ऐसी योजना बनाए कि ताकि ये जो पहले जैसे एक न्याय तीर्थ की परीक्षा हुआ करती थी आज नहीं होती है। आज लोग पहले बहुत लोग न्याय तीर्थ हुआ करते थे, क्या आपका इंस्टीट्यूट एक न्याय का कोई बेसिक कोर्स चला सकता है? और न्याय को हम, मैंने न्याय की डिक्शनरी भी लिखी है, एक बच्चों के लिए डिक्शनरी लिखी है, मैंने न्याय की एक बेसिक प्रश्नोत्तरी लिखी है, प्राइमरी नॉलेज लिखी है, और मैं क्लासेज लेता हूँ जगह जगह सोसाइटी में लेता हूँ और उनको बताता हूँ कि न्याय क्यों पढ़ो, न्याय पढ़ने से हमारा मन अच्छा होता है। हमारे वाइस चांसलर थे पहले वाचस्पति उपाध्याय, बहुत बड़े विद्वान थे, वो एक बात कहते थे, वो कहते थे कि हमारा शरीर है वो फैक्ट्री है, और जैसे इसमें ये दो फैक्ट्री खास है, ये इसका नाम है कोल्ड स्टोरेज और इसका नाम है सुगर फैक्ट्री। न्याय शास्त्र कहता है कि कभी भी आपका ये कोल्ड स्टोरेज की बिजली नहीं जानी चाहिए, अगर इसकी इलेक्ट्रिसिटी गई तो सब सड़ जाएगा, और अगर ये मन ये सुगर फैक्ट्री है, अगर यहाँ की इलेक्ट्रिसिटी गई तो सब धुआं उगलने लगेगी मशीन। तो न्याय पढ़ने से हमारा, हमारी वाणी अच्छी होती है, हमारी उत्तेजना, जो हर बात पर हमको डिल्यूजन और हमको जो एक एवर्सन और एक एंग्री होते हैं उसकी जरूरत नहीं है। अगर आपकी बात सही है तो एंग्री होने की क्या जरूरत है, और अगर आपकी बात गलत है तो एंग्री होने की क्या जरूरत है। न्याय को पढ़ने के बाद, न्याय को समझने के बाद आदमी में बहुत पेशेंस आता है, पेशेंस, और ये पेशेंस की कमी है वो रूट कॉज है ऑल प्रॉब्लम्स की। तो वो किसी चीज को तर्क से, युक्ति से रखना सीखता है। ये ऐसी कुछ बातें हैं जो मैं आप सबसे बड़ी ही विनम्रता के साथ में, लेकिन बहुत ही आग्रह के साथ में, मेरे मन में बहुत प्रसन्नता है, मैं आज बहुत खुश हूँ। मैं पहली बार देख रहा हूँ कि न्याय को आधुनिक दुनिया से जोड़ करके कोई एक वर्कशॉप हो रही है और आप सब इतने विद्वान बैठकर इस पर चिंतन कर रहे हैं। तो ये 4 दिन की वर्कशॉप जो है कोई ना कोई अच्छा रिजल्ट दे, बहुत फ्रूटफुल हो, ये मेरी बहुत दिल की भावना है, और इस काम में मेरे लायक कोई भी सहयोग होगा तो मैं दूंगा। मेरे पास बहुत सामग्री है, वो भी मैं आपको दे सकता हूँ। और अब मैं थोड़ी सी बात, जो आपने मुझे टॉपिक दिया है कि जैन न्याय क्या है, जैन न्याय की क्या परंपरा है, जैन न्याय की क्या पेकुलरिटी है, क्या स्पेशलिटी है, उस पर थोड़ी सी बात कहने की कोशिश करता हूँ। देखो, जैन न्याय बहुत रिच है, पहली बात इतना रिच है, मैंने इसकी भी एक लिस्ट बनाई है, जैन न्याय पर कितने ग्रंथ संस्कृत में, प्राकृत में और मॉडर्न लैंग्वेज में आ गए, उनको भी जोड़ लें तो करीब 500 बुक्स आज अवेलेबल है जैन न्याय पर। मेरी एक 200 ग्रंथों की तो एक लिस्ट अवेलेबल है, जैन न्याय ग्रंथों की सूची करके मैंने एक आर्टिकल तैयार किया है। तो पहली बात तो यह है कि जैन न्याय
बहुत ही समृद्ध है और बड़े बड़े ग्रंथ हैं। जैसे देखो आप प्रमेय परीक्षा मुख पर 10 टीकाएं हैं, प्रमेय कमल मार्तंड वगैरह। एक आप्त मीमांसा है उस पर 6 टीका। जैसे अब ये देखिए, ये एक ग्रंथ है अष्ट सहस्री, ये 8000 श्लोक प्रमाण ग्रंथ है, संस्कृत लैंग्वेज में है, 7th century का है। और ये 1 part है इसका, इसके 3 parts हैं और भी बहुत सारे, बहुत विशाल, बहुत बड़ा साहित्य जैन परंपरा में न्याय को लेकर के। आचार्य समंत भद्र न्याय के जनक माने जा, फादर, फादर फर्स्ट ऑफ ऑल, कोई 2nd century में आचार्य समंत भद्र ने न्याय की स्थापना की और उन्होंने युक्ति अनुशासनम, आप्त मीमांसा ऐसे कई ग्रंथ न्याय पर लिखे। इसके बाद में अकलंक आचार्य हुए, अकलंक आचार्य ने अनेक ग्रंथ लिखे। उसके बाद एक विद्यानंद आचार्य हुए, उन्होंने आप्त परीक्षा वगैरह, मेरी लाइब्रेरी में कम से कम 100 ग्रंथ हैं न्याय के, जय न्याय के, बहुत सारी सामग्री है। तो इस तरह से उन्होंने, विद्यानंद आचार्य ने बहुत काम किया। फिर इसके बाद माणिक नंदी आचार्य आए, उन्होंने परीक्षा मुख एक ग्रंथ लिखा है सूत्रात्मक, वो हर यूनिवर्सिटी के कोर्स में है और बहुत उसमें उस पर बहुत काम हुआ है, उस पर भी 6-7 बड़ी बड़ी टीकाएं मिलती है। इसके अलावा एक हेमचंद्र सूरी हुए, हेमचंद्र सूरी ने प्रमाण मीमांसा लिखी और वो परंपरा आज तक चली आ रही है। 14वीं 15वीं शताब्दी में धर्मभूषण हुए, उन्होंने न्याय दीपिका लिखी। उसके बाद उपाध्याय यशो विजय हुए, उन्होंने नव न्याय शैली में बहुत कुछ काम किया। उनकी जैन तर्क भाषा से आप सब परिचित होंगे, तर्क भाषा उनका गजब का ग्रंथ है। पूरी प्रमाण व्यवस्था को, पूरी जैन एपिस्टेमोलॉजी को वो बहुत अच्छे से खुलासा करके रखता है। तो पहली बात तो ये है कि जैन न्याय की जो ग्रंथ संपदा है वो बहुत ही रिच है। दूसरी बात ये है कि जैन आचार्यों ने एक बात बहुत इंपॉर्टेंट न्याय के बारे में ये कहा कि न्याय केवल खंडन मंडन के लिए मत पढ़ो। न्याय का पर्पज खंडन मंडन नहीं है, उनका शब्द है तत्वाधिगम प्रमाण नयैरधिगम, केवल। और आज भी, आज के जमाने में ये उनका डायरेक्शन बहुत काम का है, बिकॉज दिस इज नॉट एन एज ऑफ वार बट दिस इज द एज ऑफ कोऑर्डिनेशन। जैन न्याय खंडन करने में ज्यादा विश्वास नहीं करता है, बल्कि बातों को कोऑर्डिनेट करके जो बात जिस पॉइंट ऑफ व्यू से कही गई है उस पॉइंट ऑफ व्यू से समझने पर बहुत जोर देता है। जैन आचार्यों ने ऐसे कई ग्रंथ लिखे हैं, खंडन का खंडन, मतलब एक जगह एक बहुत अच्छा क्वेश्चन आंसर हुआ, जैन आचार्यों से पूछा आप खंडन करते हैं कि नहीं करते हैं, तो उन्होंने कहा देखो हम किसी का खंडन नहीं करते हैं, हम तो केवल खंडन का खंडन करते हैं। कैसे खंडन का खंडन, कैसे कि बौद्ध कहते हैं कि वस्तु सर्वथा क्षणिक है, क्षण भंगुर मानते हैं। सांख्य वस्तु को नित्य मानते हैं, सांख्य कहते हैं पदार्थ नित्य है, बौद्ध कहते हैं अनित्य है, जैन कहते हैं द्रव्य अपेक्षा नित्य है, पर्याय अपेक्षा अनित्य है।
तुम दोनों एक दूसरे का खंडन मत करो, तुम्हारी बात भी ठीक है और तुम्हारी बात भी ठीक है। एक सांख्य कहता है कि जो करता है वही भोगता है, और बौद्ध कहते हैं कर्ता अन्य है भोगता अन्य है, जैन कहते हैं दोनों की बातें ठीक है, मनुष्य करता है और देव भोगता है, तो ये भी बात ठीक है कि कर्ता अन्य है भोगता अन्य है। लेकिन जो जीव करता है वही जीव भोगता है, दूसरा जीव नहीं भोगता है, इस अपेक्षा सांख्य का दृष्टिकोण ठीक है। सांख्य योग न्याय वैशेषिक मीमांसा वेदांत सबको जैन दर्शन स्वीकार करता है, ये जैन न्याय की बहुत बड़ी विशेषता है। जैन न्याय केवल उनके पॉइंट ऑफ व्यू को हाईलाइट करता है कि ये बात इस दृष्टि से ठीक है, ये बात इस दृष्टि से ठीक है। जैन आचार्यों का, जैनों का बहुत बड़ा सिद्धांत है अनेकांतवाद, स्यादवाद, और वो न्याय में भी अप्लाई होता है। न्याय शास्त्र की, जैन न्याय की ये सबसे बड़ी विशेषता है कि वहां न्याय स्यादवाद से बातें कही जाती है। इस तरह और भी कई विशेषताएं हैं, तो एक इस पहली विशेषता ये कि साहित्य समृद्ध है, दूसरी ये विशेषता कि वो उसे खंडन मंडन वाली पॉलिसी पर ज्यादा चलाना पसंद नहीं करता है, बल्कि उसको समझने पर सत्य का निर्णय करने के लिए तत्वाधिगम करने के लिए काम में लेता है। तीसरा, विरोधी को शांति से सुनने की बात बार बार कही गई है, पूर्व पक्ष के प्रति पूरी ईमानदारी रखनी चाहिए, पूर्व पक्ष को रखा जाए उसमें जैसा है वैसा, हमारी समझ में नहीं आ रहा है वो एक अलग बात है, लेकिन आप उनके नाम पर गलत बात मत करो, जो बात सांख्य कहता ही नहीं है वो बात मुझे सांख्य के नाम पर नहीं बोलनी चाहिए, सांख्य जो कहता है वो ही बोलनी चाहिए। तो पूर्व पक्ष को ईमानदारी से रखा जाए, चाहे वो हमारे कितना भी खिलाफ हो फिर भी उसे शांति से सुना जाए और उसकी बात पर विचार विमर्श किया जाए और तर्क को तर्क से काटा जाए, युक्ति दी जाए, तो ही ठीक है। इसीलिए जैन आचार्यों ने किसको प्रमाण माना, जैन आचार्यों के यहाँ प्रमाण से किम लक्षणम, प्रमाण का क्या लक्षण है, तो उन्होंने कहा देखो हम तो सम्यक ज्ञान को ही प्रमाण मानते हैं, हम वस्तुवादी हैं, हम ऑब्जेक्टिव हैं, हम सब्जेक्टिव नहीं, हमको केवल हम है ना कोई इंडिविजुअलिटी पर नहीं रुकते हैं, हमारा तो ये कहना है कि आप ज्ञान को प्रमाण मानो, आप इंद्रियां को जैन दर्शन में सेकेंडरी सोर्स में आप कुछ भी कहो, लेकिन प्राइमरी सोर्स में ना इंद्रियां प्रमाण है, ना कोई गुरु प्रमाण है, ना कोई ग्रंथ प्रमाण है, ना कोई प्रकाश प्रमाण है, कोई प्रमाण नहीं है, क्योंकि प्रमिति क्रिया का साधकतम, प्रमिति क्रिया का सही मीन्स वो ज्ञान ही है और कोई नहीं है, इसलिए वो ज्ञान को प्रमाण मानता है, ये एक बड़ी बात है। इसी तरह और भी बातें हैं, जैसे जब प्रमाण के भेद प्रभेदों की चर्चा चलती है तो वो कहते हैं कि हम दो प्रमाण मानते हैं,
एक प्रत्यक्ष प्रमाण एक परोक्ष प्रमाण दोनों को जैन आचार्यों ने प्रमाण माना है। वो कहते सिर्फ उसमें स्पष्टता का अंतर है, सत्यता का अंतर नहीं है। स्पष्टता अलग बात है और सत्यता अलग बात है। तो और उसमें भी फिर जैसे एक विशेषता ये है कि स्मृति को कोई भी प्रमाण नहीं मानता है अन्य दर्शन, लेकिन जैन दर्शन स्मृति को भी प्रमाण मानता है। जैन दर्शन का कहना है कि यदि स्मृति प्रमाण नहीं होगी तो स्मृति के आधार पर ही तो तर्क अनुमान आगम ये चलते हैं, इसलिए वो कैसे प्रमाण होंगे फिर। इसलिए स्मृति को भी प्रमाण मानना होगा। यदि स्मृति अप्रमाण होगी तो स्मृति से पैदा हुआ अनुमान भी तर्क भी आगम भी अप्रमाण ठहरेंगे, उनको भी हम प्रमाणिक नहीं मान सकेंगे। इसलिए उस चीज पर भी हमको ध्यान देना चाहिए। एक जैन न्याय की एक बड़ी विशेषता यह है कि सब दर्शनों में प्रमाण की चर्चा मिलती है, लेकिन जैन दर्शन में प्रमाण और नय दो की चर्चा मिलती है। जैन न्याय कहता है कि न्याय के टू ऑर्गन्स हैं, एक है प्रमाण और दूसरा है नय। हम केवल प्रमाण और नय में क्या फर्क है, पूरी वस्तु को जानना प्रमाण है और वस्तु के एक अंश को जानना वो नय है। जैसे क्या होता है, हमने बोला गाय तो वो हुआ प्रमाण। प्रमाण और नय ये बहुत इंपॉर्टेंट। जैन आचार्यों ने न्याय की परिभाषा बनाई प्रमाण नयात्मको न्याय। प्रमाण और नय दो चीज मिल करके हमें प्रॉपर नॉलेज करा सकते हैं। हम पूरी नॉलेज तभी कर सकते हैं जब हम प्रमाण और नय से वस्तु को जाने। क्या फर्क होता है प्रमाण और नय में, कि पूरी वस्तु को जानने का नाम प्रमाण है और उसके एक अंश को जानने का नाम नय है। जैसे मैंने बोला गाय तो ये हुआ प्रमाण, और सींग पूंछ पैर ये बोला तो नय। हमने कोई भी चीज पूरी बोली, हमने नींबू तो नींबू बोला तो ये हुआ प्रमाण, लेकिन पीला गोल खट्टा उसके एक एक गुण धर्म को बोला तो वो हुआ नय। जैन दर्शन का जैन न्याय का एक बहुत बड़ा सिद्धांत है नयवाद। इस नयवाद पर 500 कृतियां मिलती है। कितने नय हैं, कैसे उनसे वस्तु को जाना जाता है। प्रत्येक वस्तु में अनंत गुण धर्म रहते हैं और वे अनंत गुण धर्म अलग अलग नय से पहचाने जाते हैं और कई बार वो परस्पर विरोधी होते हैं। विरोधी होकर के भी गलत नहीं होते हैं, ये एक बड़ी बात है। लगता है कि गलत है लेकिन गलत नहीं होते हैं। जैसे देखने में लगता है, फर्स्ट टाइम ऐसा लगेगा कोई कहे मैं मोटा हूं या पतला, बोले मोटे भी हो पतले भी हो ऐसा कैसे हो सकता है, लेकिन हो सकता है ही ऐसा। एक ही व्यक्ति पिता भी हो सकता है और पुत्र भी हो सकता है, वो एक ही व्यक्ति गुरु भी हो सकता है और शिष्य भी हो सकता है। पहली बार हमको लगेगा ऐसा कैसे हो सकता है कि कोई व्यक्ति गुरु होगा तो शिष्य नहीं होगा, शिष्य होगा तो गुरु नहीं होगा। लेकिन आज हम अच्छे से समझ सकते हैं, मैं अपने गुरु जी की अपेक्षा शिष्य हूँ, लेकिन मेरे भी कई शिष्य हैं, उनकी अपेक्षा मैं गुरु जी हूँ। तो इसलिए
जैन न्याय इस बात पर बहुत जोर देता है कि हर बात को शांति से, धैर्य से एनालिसिस करके साइंटिफिक वे में, बिना किसी प्रेशर के, बिना किसी तरह से इमोशनल हुए बिना, बिना किसी पक्षपात के, बिना किसी केवल ब्लाइंडनेस के आप चीज को, बहुत अच्छे अच्छे श्लोक वगैरह लिखे हैं, बार बार ऐसी बातें बहुत आई है, पक्षपातो न मे वीरे न द्वेष कपिला दिशु युक्ति मद वचनम यस्य तस्य कार्य परिग्रह। हमें किसी से पक्षपात नहीं करना, हमें किसी से, हमें कोई महावीर जिन से, अरिहंत जिन से पक्ष हो और कपिल आदि से द्वेष हो, ऐसी बात नहीं है। हम तो केवल ये बात एनालिसिस करके समझना चाहते हैं कि सही बात क्या है। तो ऐसे करके न्याय की, जैन न्याय की अनेक विशेषताएं हैं, और उन विशेषताओं में एक ये भी बहुत बड़ी विशेषता है कि प्रमाण और न्याय, इन दो से बात कही जाती है तभी समझ में आती है। फिर न्याय के बारे में, न्याय के मुख्य ग्रंथों में बेसिक ग्रंथ तो ये तीन चार हैं, अगर कोई बेसिक पढ़ना चाहे तो। एक तो परीक्षा मुख जरूर देखना चाहिए, एक प्रमाण मीमांसा जरूर देखना चाहिए, और भी बेसिक चाहिए तो अब और भी आ गई हैं, जैसे हमने भी लिखी है, ऐसे करके कुछ किताबों से हम काम कर सकते हैं। फिर प्रमाण के लक्षण, देखो कितने टॉपिक हैं, प्रमाण का क्या लक्षण है, प्रमाण के कितने भेद हैं, प्रमाण के जो भेद भेद प्रभेद में एक एक की का लक्षण है, एक एक की ऊहापोह है। अनुमान के बारे में बहुत काम हुआ है जैन आचार्यों ने, अनुमान क्या होता है, कैसे होता है, इस पर पूरी की पूरी कई किताबें मिलती है अनुमान प्रमाण पर। और उसमें एक सबसे बड़ी इम्पोर्टेंट बात ये आती है कि हेतु क्या है, हेतु हेतु क्या, रीजन क्या है। तो वो कहते हैं रीजन का जो अन्य दर्शनों में चर्चा आई कि भाई उसमें पक्ष सत्व, सपक्ष सत्व, विपक्ष व्यावृत्ति तीन मिलना ही चाहिए, या अन्वयी होना चाहिए या व्यतिरेकी होना चाहिए। जैन आचार्य कहते हैं ये सब बातें ठीक हैं अपनी जगह, लेकिन जो हेतु का लक्षण बनेगा वो बनेगा अन्यथा अनुपपत्ति। केवल अन्यथा अनुपपत्ति से ही हम किसी बात को साध्य या साध्यावास को पहचान जाएंगे, कौन चीज साध्य है और कौन साध्यावास है। इसके लिए अविनाभाव, जिसका साध्य के साथ अविनाभाव है बस वो हेतु है। अब वो चाहे पॉजिटिव अन्वयी हो, व्यतिरेकी हो, इससे फर्क नहीं पड़ता, वो पॉजिटिव हो या नेगेटिव हो, लेकिन उसे होना चाहिए साध्य के साथ अविनाभाव होना चाहिए। धुआं इसीलिए अग्नि का गमक हेतु है क्योंकि उसका अग्नि के साथ में अविनाभाव है। बस अविनाभाव ही एकमात्र हेतु बनता है, ये एक बड़ी बात है। फिर एक और खास बात जैन न्याय की है, वो ये है कि आगम को प्रमाण जैन न्याय भी मानता है, लेकिन आगम को प्रमाण मानते समय उसने कुछ खास बात कही है। केवल लिखित आगम की बात नहीं है, कथित आगम की बात भी नहीं है, आगम की परिभाषा बनाई कि आप्त वचनादि निबंधनम अर्थक ज्ञानम आगम।
कि आपके वचन से जो ज्ञान होता है, देखो जब प्रमाण है वो सम्यक ज्ञान का नाम है, तो जब प्रमाण सम्यक ज्ञान का नाम है तो प्रमाण के जितने भी भेद प्रभेद है वे सब सम्यक ज्ञान रूप हैं। इसलिए आगम भी वास्तव में ज्ञान रूप है, आगम जड़ नहीं है, अचेतन वस्तु का नाम आगम नहीं है, किसी पुस्तक का नाम आगम नहीं है। पुस्तक को आगम कारण में कार्य का उपचार करके कहते हैं, पुस्तक को आगम कारण में कार्य का उपचार करके कहते हैं, वास्तव में पुस्तक आगम नहीं है, आगम तो ज्ञान रूप है, ज्ञान ही आगम है। और वो ज्ञान कौन सा, जो आप्त के वचनों से होता हो। ये एक खास बात आई इसमें कि ऐसी बात जो हम प्रत्यक्ष से नहीं जान पा रहे हैं, जिसे हम अनुमान से नहीं जान पा रहे हैं, जिसे हम तर्क से नहीं जान पा रहे हैं, और आप्त के वचनों से जानते हैं, उस ज्ञान का नाम आगम है। ये यहाँ बहुत खास बहुत डिटेल में इस विषय पे चर्चा हुई कि जो हम बहुत सी बातों को प्रत्यक्ष प्रमाण से जानते हैं, बहुत सी बातों को हम अनुमान प्रमाण से जान लेते हैं, बहुत सी बातों को हम तर्क प्रमाण से जान लेते हैं, लेकिन जहाँ प्रत्यक्ष भी नहीं चलता, अनुमान भी नहीं चलता, तर्क भी नहीं चलता, केवल आप्त के वचनों पर विश्वास किया जाता है, उसका नाम आगम है। हम पहले आप्त की परीक्षा, इसीलिए जैन परंपरा में आप्त मीमांसा, आप्त परीक्षा, आप्त की बहुत चर्चा हुई है। आप्त जैन न्याय का एक बहुत बड़ा और बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक है। और आप्त कैसा होना चाहिए, तो कहते हैं आप्त वीत राग होना चाहिए, आप्त सर्वज्ञ होना चाहिए, सर्वज्ञ सिद्धि, ओमनी साइंस, जैन न्याय का एक बहुत बिग टॉपिक है, बहुत बड़ा टॉपिक है, प्रवचन सार भरा है, सर्वज्ञ सिद्धि पर स्वतंत्र ग्रंथ लिखे हैं। और सर्वज्ञ कोई हो सकता है कि बहुत से लोग सर्वज्ञ को नहीं मानते, पर जैन आचार्यों ने सर्वज्ञ हो कैसे हो सकता है, पहले उसकी सामान्य सर्वज्ञ सिद्धि की, फिर विशेष सर्वज्ञ सिद्धि की, और बड़े महत्वपूर्ण तर्क दिए। तो ये भी एक सर्वज्ञ सिद्धि, इस पर मैंने दो आर्टिकल अलग से लिखे, सर्वज्ञ सिद्धि पर। सर्वज्ञ सिद्धि जैन न्याय का, खासकर आगम प्रमाण का एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है। कोई सर्वज्ञ हो सकता है कि नहीं, इसको उन्होंने पहले सामान्य सर्वज्ञ सिद्धि से स्थापित किया कि हाँ कोई भी व्यक्ति सर्वज्ञ हो सकता है, इसमें कोई बाधा नहीं है। और बाद में विशेष सर्वज्ञ सिद्धि का टॉपिक आता है, जिसमें वो ये सिद्ध करते हैं कि वो सर्वज्ञ अरिहंत ही है, अरिहंत को वो सर्वज्ञ सिद्ध करते हैं। वो प्रकरण भी बहुत बड़ा लंबा चौड़ा और बहुत विस्तार से आया है, तो उसके बिना आगम प्रमाण जैनों का नहीं समझ में आ सकता। जैनों के आगम प्रमाण को समझने के लिए आप्त और आप्त का स्वरूप और थोड़ा सा ये सर्वज्ञ सिद्धि का प्रकरण समझना बहुत जरूरी है। फिर इसके बाद में प्रमाण का विषय,
प्रमेय, प्रमेय पर भी बहुत चर्चा हुई। जैन न्याय के बहुत सारे एस्पेक्ट हैं, उनमें एक एस्पेक्ट है प्रमाण का विषय, प्रमेय। प्रमेय कैसा होता है इस पर भी बहुत अलग से डिटेल में चर्चा हुई और कहा कि प्रमाण वो है जो सामान्य विशेषात्मक पूर्ण वस्तु को जाने। अभी हम चर्चा कर रहे थे कि दो चीज है, एक प्रमाण और एक नय। तो प्रमाण पूर्ण वस्तु को जानता है और नय उसके एक एक अंग को जानता है। तो ये प्रमाण के विषय पर भी बहुत चर्चा है और इसमें आया प्रत्येक वस्तु में कैसे प्रति समय उत्पाद व्यय द्रव्य पाया जाता है। जैन दर्शन एक ही समय में वस्तु को भावाभावात्मक नित्यानित्यात्मक मानता है। एक ही वस्तु एक क्षेत्र स्वद्रव्य क्षेत्र काल भाव की अपेक्षा से सत है, अस्ति है, और पर द्रव्य क्षेत्र काल भाव की अपेक्षा से वो नास्ति है। अब अभी मैं आपके पास हूं या नहीं हूं, मैं आपकी कॉन्फ्रेंस में हूं या नहीं हूं, आभासी पटल की अपेक्षा हूं और वास्तव में भौतिक अपेक्षा से देखा जाए तो मैं नहीं हूं, मैं दिल्ली बैठा हूं। तो ये फर्क प्रत्येक वस्तु भावाभावात्मक है, प्रत्येक वस्तु नित्यानित्यात्मक है। एक ही समय में एक अंगूठी है, एक रिंग है, और उसने हमने रिंग को तोड़ करके नेकलेस बनाया। तो रिंग का नेकलेस बना तो रिंग का नाश हुआ, नेकलेस का उत्पाद हुआ। लेकिन गोल्ड वो पहले भी था, अभी भी है। तो जो चर्चा मीमांसा में बहुत आई है, श्लोक वार्तिक में भी उत्पाद व्यय द्रव्य की बहुत चर्चा आई है, कुमारिल भट्ट ने बहुत विस्तार से की है कि घट मौली सुवर्णार्थी घड़ा तोल तोड़ कर मुकुट बनाया, सोना वही का वही रहा। तो जैन परंपरा भी प्रमाण के विषय को एक ही समय में उत्पाद वाला व्यय वाला द्रव्य वाला मानती है। उसमें एक साथ उत्पाद व्यय द्रव्य होता है। तो ऐसे करके प्रमाण के विषय की चर्चा आई। फिर प्रमाण का फल अगला टॉपिक बहुत डिटेल में लिया, इस पर एक चैप्टर लिखा पूरा, प्रमाण का फल क्या है। तो उन्होंने कहा प्रमाण का फल है अज्ञान निवृत्ति, एक ही फल है और कोई फल नहीं। न्याय पढ़ने से क्या लाभ होगा, न्याय को अप्लाई करने से क्या लाभ होगा, कि आपको सत्य का ज्ञान होगा और नौकरी मिलेगी कि नहीं वो उसका फल ही नहीं है, वो तो अलग फल है दूसरे काम। इसलिए ज्ञान का फल, प्रमाण का फल क्या, तो बोले इतना साक्षात फल और परंपरा फल। साक्षात फल अज्ञान की निवृत्ति है और परंपरा फल है जो जो वस्तु छोड़ने लायक है, हान का त्याग हो जाए, त्याज्य का त्याग हो जाए, उपादेय का उपादान हो जाए, ये उसका परोक्ष फल है। ये दो तरह से उसके फल की चर्चा आई ऐसे। और फिर प्रमाणाभास की भी चर्चा जैन न्याय ग्रंथों में बहुत विस्तार से मिलती है, प्रमाणाभास। क्योंकि प्रमाण के नाम पर कई बार हम सही को जानने के साथ साथ गलत को भी जानना चाहिए। अगर हमारी तराजू, न्याय को तराजू के समान कहा, लेकिन यदि तराजू ही गलत होगी, किसी भी चीज का
सही प्रमाण बिना तराजू के नहीं जान सकते हैं, और यदि तराजू गलत हो तो भी नहीं जान सकते हैं, तराजू नहीं हो तो भी नहीं जान सकते हैं, और गलत तराजू हो तो भी नहीं जान सकते हैं। इसलिए उन्होंने कहा कि प्रमाणाभास भी नहीं होना चाहिए, यदि प्रमाणाभास होगा तो भी हम सत्य को नहीं जान सकेंगे। जैसे कोई, और प्रमाणाभास पे उन्होंने कहा कोई के प्रकाश प्रमाण है, तो प्रकाश प्रमाण हो तो कितने ही को प्रकाश होने पर भी ज्ञान नहीं होता है, प्रकाश के साथ अन्वय व्यतिरेक नहीं है। पदार्थालोकौ कारणम, पदार्थ अर्थ और आलोक के साथ ज्ञान का अन्वय व्यतिरेक नहीं है, व्याप्ति नहीं बनती है। यदि पदार्थ ज्ञान का कारण हो तो जब पदार्थ हो तब ज्ञान होना चाहिए, जब पदार्थ नहीं हो तब ज्ञान नहीं होना चाहिए। लेकिन ऐसा नहीं है, पदार्थ है ही नहीं तो भी ज्ञान हो जाता है, या पदार्थ होकर नष्ट हो गया है फिर भी ज्ञान है। और ऐसे ही प्रकाश, प्रकाश भी कभी है फिर भी ज्ञान नहीं हो रहा है, कभी प्रकाश नहीं है और फिर भी हमको अंधेरे का भी ज्ञान होता है ना, हमें भी होता है। और क्या अंधेरे में हमको ज्ञान नहीं होता है? हमें भी अंधेरे में स्मृति रूप ज्ञान तो होता है ना। इसलिए हम जैन आचार्यों ने इन चीजों को माना कि आप सेकेंडरी सोर्स के रूप में कुछ कह सकते हैं, लेकिन प्राइमरी सोर्स के रूप में ज्ञान को ही प्रमाण मानना उचित है, क्योंकि वही अविसंवादी है। इंद्रियां है वो विसंवाद पैदा करती है, उन पर भरोसा। कोई कहे चना हम सुन सकते हैं धना, लेकिन ज्ञान प्रामाणिक बनेगा, इसलिए उन्होंने ज्ञान को प्रमाण बनाया। और दूसरी बात, उन्होंने इसके बाद प्रमाण का विवेचन, और जैसे जितने अंगों में प्रमाण का विवेचन किया उतने ही अंगों में फिर वही सारे पॉइंट नए पर रिपीट हो रहे हैं। मैंने प्रमाण के आपको बताए, लेकिन वही नए का लक्षण क्या, नए के भेद प्रभेद क्या, इसका मैंने चार्ट भी बनाया है। वो सब मुझे शेयर वगैरह करना नहीं आता है स्क्रीन विस्क्रीन, नहीं तो मैं इसको अच्छे से आपको स्क्रीन पर भी दिखा सकता था कि कैसे इसके ये भेद प्रभेद है, और फिर इसके जो नए का भी विषय क्या है, नए के फल क्या है, नया भास क्या है, और ये सब है। और कुल मिलाकर बात यही है, समय मेरा हो गया, अब थोड़ी देर चर्चा आप लोग कुछ करेंगे। मैं तो फिर से इस बात को कहना चाह रहा हूं कि आपने न्याय को वर्तमान जगत से, सारी दुनिया से जोड़कर देखने की जो कोशिश की है वो बहुत अच्छी है, और ये वर्कशॉप कुछ ऐसा रिजल्ट लेकर आए के और नए लोग न्याय को पढ़ने में थोड़े से इंटरेस्ट लेने लगे। न्याय की प्रगति कैसे हो इस पर आप सब लोग सोचे, बाकी बातें तो अपन करते रहेंगे, लेकिन न्याय विद्या कैसे हमारे डेली लाइफ में यूजफुल है, ये आउट ऑफ डेटेड नहीं है, ये बाबा आदम के जमाने की विद्या है और आज इसका कोई मतलब नहीं है, आज इस ये किसी काम की नहीं है, ऐसा नहीं है। ये बहुत काम की, हमारे दैनिक जीवन में उपयोग की है, हमारे मन को, हमारे वचन को, हमारे जीवन को निर्मल बनाने वाली। मुझे तो चाणक्य का वो श्लोक बहुत अच्छा लगता है, प्रदीप सर्व विद्यानाम, उपाय सर्व कर्मणाम, आश्रय सर्व धर्माणाम, सस्व दानवीक्षिकी मता। ये सब विद्याओं का प्रदीप है,
आप उसके बिना विरोध, आज कितनी जरूरत है, मुझसे कोई पूछे कि भारतीय संस्कृति की सबसे बड़ी विशेषता क्या है, तो मैं कहूंगा विरोधी से प्रेम करना, विरोधी से घृणा नहीं करना, विरोधी से प्रेम करना, ये भारतीय संस्कृति की सबसे बड़ी विशेषता है। जीवन तुम्हें शत्रुगणा सदैव, और ये विशेषता न्याय शास्त्र सिखाता है। बड़े बड़े आदमी बड़े बन जाते हैं, लेकिन विरोधी को सहन करने का हृदय किसी के पास नहीं होता है। 36 इंच का कलेजा चाहिए विरोधी को सहन करने के लिए, और वो कलेजा न्याय शास्त्र पढ़ने से आता है। न्याय बहुत उपयोगी चीज है। एक हेल्दी सोसाइटी बनाना हो, एक हेल्दी नेशन बनाना हो, तो आज न्याय को बहुत हाईलाइट करना पड़ेगा, ये मैं कहना चाहता हूँ। थैंक यू। तो बहुत बहुत धन्यवाद प्रोफेसर जी। इफ आई मे जस्ट क्विकली विद योर परमिशन आई जस्ट टेक 3 मिनट्स टू समराइज व्हाट यू सेड सो दैट या एंड देन वी कैन हैव देन वी ओपन अप द फ्लोर फॉर क्वेश्चंस। सो प्रोफेसर जैन टॉक्ड अबाउट फर्स्ट ऑफ ऑल द न्याय इज नॉट समथिंग that should be put in books. His big endeavor has been to take it to the public. He says this is the way in which you bring harmony to a family, harmony between friends, harmony between nations, and that has been his lifelong endeavor. And he's even created a dictionary for children. So I must assure you, Professor Jain, that is also our endeavor. We need to take it to children. And to children all over the world in a way that they can understand and find useful immediately. So that was number one. Secondly, he talked a little bit about the specificities of Jain Nyaya and how it is different from the broader tradition of Nyaya. So this is a particular tradition of Nyaya. And here I would like to quote again, I think I may have referred to him earlier, but I'm a big believer in what Professor Ganeri has said, which is that the world needs a technology to coexist. There's a lot of disharmony, there always has been disharmony, but we have to find a way to increase the harmony. And to get harmony, we need to change our fundamental categories of thought, not just thought, but categories of thought. And one of the things that he points out that we need to change is this Manichaean logic, either or. That there are only two possible values, either it is true or it is false. It is this kind of binary thinking that essentially leads to trouble. So how we get away from binary thinking to n-valued logic, and there are different kinds of logic, 3-valued logic, 5-valued logic, 7-valued logic. So all of those go hand in hand with construction of the fundamentals of harmony. And the Jain tradition is one of them. And in particular, he pointed out that it's extremely important to not just look at proof, but also to look at different aspects of it. So whatever is important, evidence, rather, not just look at evidence as a whole, but also to look at different aspects of that evidence. Because from that you get essentially what is the critical of Jain philosophy, or a point of view. So therefore, and the way I formulate it is if there are n people, there are n C2 points of view, right? If there are 10 people, there are 10 to 9 over 1 into 2, 45 different viewpoints. And no analysis of a leader is complete until he or she understands all of those 45 points of view. Now, obviously, not all of them are equally important, but a good leader understands the interplay. So he said that, and then of course I won't go into the details, but he talked about lots of texts, lots of other points, such as Jain's view about what constitutes expert opinion, or apto, not just expert, but reliable opinion.
And so what, so he introduced something which was extremely important. Vitra, person should be beyond likes and dislikes. So Vitrag, beyond, so that you have Madhyasthata, somebody who's situated in an equilibrium point, who's not swayed by, unswayed by one point or the other. And he also talked about how it is extremely important when we listen to others to portray them fairly, not to set up, as Martin pointed out yesterday, a straw man, only to demolish that person, but to appreciate that person and that person's point of view, and to come up with the bona fide method of coexistence. So let me leave it at that. In the summary that Professor Tiwari is preparing, we will have much more detail. We'll also have a transcript. So we hope to put out, to make this conference useful to the large, we'll put out a readable summary for each talk. Of course, we'll send it to you before we put it out so that you remove it, it would misfortune. And secondly, we'll also prepare a transcript, which you'll also put out, again, with your permission, along with the recording. So that, let's now engage in a dialogue with Professor Jain. And he said, this is what he wants to do, to take Nyaya to the world. So he said, he was very happy to note that we are engaged in this endeavor because he said, he had not seen anything like this. The number of people studying Nyaya is falling, whereas it should be the other way around, and that we should take it to everyone. So now I think we can engage in a dialogue with Professor Jain. The floor is open. Professor Jain. Thank you, Professor Jain, for very good speech. Thank you. Just have two clarifications. Thank you. First, you have said that Jain accepts Smriti. Yes. Others do not accept. Yes. So the clarification required is that Vedanta, Sankhya, Yoga all accept Smriti, but that Smriti should be validated by Smriti. What type of Smriti you are thinking of? First. Second, Jain Darshan accepts two Praman of three, because in the beginning you said that Jain accepts only two Pramanas. Yeah. But later you added Agam Praman as well. Yes. Two or three. हाँ मैं दो का उत्तर दे देता हूँ पॉइंट पॉइंट टू क्लियर हो जाने देते हैं पॉइंट टू टू क्लियर हो जाने देते हैं देखो वो बात चली जाएगी ना वहीं की वहीं हम कहते चलेंगे तो थोड़ा ठीक रहेगा एक तो आपने कहा कि जैन न्याय स्मृति को मानता है तो देखो जहां भी प्रमाणों की संख्या सबके यहाँ मिलती है उसमें किसी ने भी स्मृति को प्रमाण में नहीं गिनाया प्रत्यक्ष अनुमान आगम उपमान ऐसे मिलते हैं लेकिन स्मृति को किसी ने प्रमाण नहीं माना लेकिन जैनाचार्यों ने बाकायदा स्मृति को प्रमाण माना है और आपका दूसरा क्वेश्चन है कि पहले तो मैंने कहा कि जैन दो प्रमाण मानते हैं प्रत्यक्ष और परोक्ष बाद में मैंने कहा कि वो आगम को भी मानते हैं तो वो क्या गड़बड़ हो गई देखो वो दो बेसिक मानते हैं वो बहुत अच्छा क्वेश्चन है वो बेसिक दो भेद मानते हैं प्रत्यक्ष और परोक्ष बाद में परोक्ष के पांच भेद मानते हैं दो फिर से जैन लोग जैन न्यायिकों का कहना है कि प्रमाण दो हैं प्रत्यक्ष और परोक्ष बाद में परोक्ष पांच तरह का है स्मृति प्रत्यभिज्ञान तर्क अनुमान और आगम तो जो आगम है वो अलग नहीं है
वो दो का ही उसका सब डिवीजन है, आगम तीसरा प्रमाण नहीं है, आगम जो दूसरा प्रमाण है उसका बच्चा है वो, वो परोक्ष प्रमाण के पांच, परोक्ष प्रमाण के पांच बेटे हैं, वो पांच बेटों में से एक बेटे का नाम है, भाई दो है, एक प्रत्यक्ष एक परोक्ष, बाद में उनके और बेटे हैं। आई थिंक क्लियर। अरे झा साहब तो खुद विद्वान है, हम तो इनको सुनते हैं। सवाल था इसमें कि जैसे आपके अपरोक्ष में पांच बच्चे हैं, तो वैसे सांग में आगम में भी हाँ, तो परोक्ष तो वो तीसरा घर तो दो ही है, घर दो ही है, एक प्रत्यक्ष का एक परोक्ष का, फिर परोक्ष के बच्चे पांच है, तो आगम उन्हीं का बेटा है, अलग नहीं है। बहुत बहुत धन्यवाद प्रोफेसर जैन। आई एम वेरी ग्लैड आई सजेस्टेड योर नेम टू प्रोफेसर शैलेंद्र राज मेहता फॉर जैन एंड न्याय। एंड द बेस्ट पार्ट अबाउट इट इज दैट यू नॉट ओनली टीच एंड प्रीच जैन एंड न्याय, यू ऑल्सो प्रैक्टिस इट, बिकॉज आई हैव नोन यू फॉर लास्ट 25 ईयर्स और सो। And one thing I want to clarify regarding the question of Smriti. Actually, Ramnaji referring to Smriti here as Yajivanke Smriti or Manusmriti, is it? But he is talking of Smriti as memory. So he is talking of Smriti as memory. And you are talking of Smriti as the text Smriti, right? Okay, now one thing more, I want to thank you for reminding of Professor Vachaspati Upadhyay and the type of jokes he had. They were very, very illuminating and enlightening word games that he used to play. And today being the Punya Tithi, especially thankful to you because he was my guru. Yeah. टुडे आज उनकी पुण्यतिथि है, आज 11 जुलाई को, और वो कितनी अच्छी बात कहते थे, हमारे तो गुरुजी है वो, तो आज मुझे उनकी याद आई तो मैंने आज उनका स्मरण किया। वीर सागर जैन जी, मैं दो सवाल पूछना चाहता हूँ आपसे। हाँ बताइए बताइए। एक तो आपने, क्योंकि मैं हिंदी में इससे पूछ रहा हूँ क्योंकि आपका व्याख्यान हिंदी में था, तो हाँ सवाल यह है हमारा कि जो आपने बताया प्राप्त होने के लिए सर्वज्ञ होना जरूरी है, तो बाकी प्राप्त हो नहीं पा रहा। कि सर्वज्ञ तो होने के लिए कितनी साधना करनी पड़ेगी, आपके हिसाब से हो तो सकता है हर व्यक्ति सर्वज्ञ, लेकिन बहुत साधना करनी पड़ेगी, इतना हम सबके बस है नहीं। तो जिन लोगों जिनको हम प्रमाण के रूप में जानते हैं उनको प्रमाण के रूप में नहीं जान पाए। दूसरा एक प्रश्न ये है, आपने 36 इंच के सीने के बारे में बात कही, तो 36 गलती से कहते थे 56 बोलना था क्या? हाँ सही कहा आपने, 56 इंच का कही है और 86 करिए ना। मेरा ऐसा अनुभव है कि लोग बहुत बड़े बन जाते हैं डॉक्टर साहब, लेकिन विरोधी को खत्म करने की सोचते हैं, उसको सहन नहीं कर सकते कभी भी, और वो सहन करने की कला न्याय शास्त्र सिखाता है। तो ये तो बात आपने सही कहा, और बाकी ये है कि देखो सर्वज्ञ तो आप्त है, लेकिन जो भले बहुत साधना से होते हो वो कठिन है लेकिन इम्पॉसिबल नहीं है, इसलिए सर्वज्ञता सर्वज्ञता कठिन है लेकिन असंभव नहीं है। और सर्वज्ञ के ज्ञानानुसार परोक्ष को भी प्रमाण माना ना, जैन आचार्यों ने दो प्रमाण इसीलिए माने, केवल प्रत्यक्ष प्रमाण नहीं माना है, अगर प्रत्यक्ष प्रमाण होता तब तो हम सर्वज्ञ हुए बिना नहीं जान सकते थे, लेकिन परोक्ष प्रमाण से हम जान सकते। Professor, I mean, in the beginning of the talk, you said that
it is there is khandan khandan the Jaina methodology actually takes you beyond all controversies. Now I personally feel that this this type of description of Jainism would be rather superficial, because for example, suppose they say according to them Dravya has guna as well as paryaya according to Jainas. Whereas when they say that everything is ultimately eternal, eternality is ultimately real and non-eternality is not real, Jainas are saying that from Dravya point of view you are correct, from paryaya point of view you are not correct. And to Buddhists they will say that Buddhist, when he is saying that everything is impermanent, then from paryaya point of view you are okay, but from Dravya point of view you are not. Now my question, does really the controversy come to an end here, or only it is shifted? Because Vedanti will not accept that position, that his view is correct only from Dravya point of view and not from paryaya point of view. Similarly, Buddhists will not accept that his position that everything is impermanent is only from paryaya point of view. He would say that no, from, even from Dravya point of view, everything is impermanent. So, देखो कंट्रोवर्सी को शिफ्ट नहीं किया जा रहा है, सॉल्व किया जा रहा है. कंट्रोवर्सी को केवल शिफ्ट नहीं किया जा रहा है, उसे को सॉल्व किया जा रहा है और उनको एक दूसरे के साथ कोऑर्डिनेट किया जा रहा है. वो नहीं मान रहे हैं, यही तो गलती है. इसी ये पॉइंट बहुत इम्पोर्टेंट था कि खंडन नहीं करते हैं, फिर खंडन करते हैं कि नहीं. अब जैसे कोई मेरे से जनरल क्वेश्चन पूछे, जैन खंडन करते हैं या नहीं, तो आंसर क्या, खंडन का ही खंडन सही करते तो है ना, खंडन का तो खंडन करते हैं. लेकिन वहां जो वो सांख्य पर्याय को नहीं मान रहा है, बौद्ध द्रव्य को नहीं मान रहा है, और यहाँ ये बताया जा रहा है कि आप दोनों एक दूसरे को मान करके कंप्लीट हो सकते हैं. वस्तु द्रव्य पर्यायात्मक है, उसमें द्रव्य भी है पर्याय भी है, तभी बात पूरी होगी. ऐसा तो, मेरी समझ में आ रहा है. यह जैनियों का व्यू है. If the opponent accepts this view, then the controversy will be over. नहीं तो ये व्यू बताया गया ना कि पर्याय के व्यू से देखो तो वस्तु परिवर्तनशील है, अनित्य है, क्षणिक है, और द्रव्य के व्यू से देखो तो वस्तु नित्य है. ये उसको एंगल बताया जा रहा है. ये ही बात समझ में आ रही है, और आप कुछ क्लियर कर सकते हो तो करिए आप, मुझे सुनने में अच्छा लगेगा. आप कुछ अपनी तरफ से क्लियर, आप तो समझा सकते हैं, तो आप समझा सकते हो तो समझाओ आप. She suggested that Buddhists will say that Dravya itself does not exist. There are only paryayas. There are only changing characteristics, dharmas, but there is no dharma which is supposed to be eternal. Now this is Buddhist view. And you are simply saying that your view is okay from this point of view, but from the other point of view, that other point of view is not accepted by the Buddhist at all. So how can you really convince him? And Jaina, they are not willing to convince others. They are trying to convince themselves that in this way we can, without going anywhere, we can accumulate all these issues together. Actually, that is the best way possible for all of us, isn't it? Are we ever able to convince others after so many centuries of debates going on? Nobody is able to convince anybody. So there is a Jaina point of view, khandana ka khandan. But there are people like Vedantins who like khandana khanda khadya. Known as khandana. So they enjoy khandana. Yeah. Therefore, vichitra rupaha khalu chitta vrittaya. So vaad, vivaad, samvaad chalta rahega.
लेकिन जैन दृष्टि इज ऑफ रिजॉल्विंग द कॉन्फ्लिक्ट एंड दैट इज द ब्यूटीफुल कॉन्ट्रास्ट. वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड. So other questions? Because I want to, add thought to what Professor Mishra just said. And here I go back to Professor Ganesh, and maybe I'm repeating something that I said yesterday, but it's worth it. Which is that it's not just finding a way to coexist, but also to say where we agree and where we disagree. So that the disagreement also becomes very clear. That, for example, you know, that we agree that this is this, we agree that, and we agree to disagree. So that is the contribution. And as Professor Kumar said, we're not going to come to agreement. And the Jainas themselves will agree that that requires omniscience, which no one has, at least in this particular epoch. So as a result, at least in the meantime, you figure out where we agree and where we disagree and leave it at that. And see, we respectfully listen. So that I think is the key. Any other questions? Haan sir, bilkul nahi. Aap idhar hi aajiye so that we can as well. I have read and observed what I have read and observed about the message enshrined in Guru Granth and in the lives of the Gurus, especially of Guru Nanak. It also holds the view rejection of the rejection. Dr. Gokulchand Narang, in his famous book, Transformation of Sikhism, writes that the doctrine of Guru Nanak and Guru Gobind Singh is no different. He said the soul of Guru Gobind Singh owes its steel to the ore provided by Guru Nanak, and that ore was taken by Guru Nanak from the great Indian tradition. And what Guru Nanak did was to clear any dross from that ore and present it to Guru Gobind Singh. And active participation in society to ameliorate the suffering and to face the oppressor. Rather, Guru Gobind Singh, in one of the verses, he says that aggression is part of nature and the Almighty created it first. Sanda prithme sajke jin sab sansar upaya brahma vishan vish saj kudrat ka khel rachaya sarje dano devte tin andar baad rachaya. And so they I strongly agree with Professor Jain's view that the rejection of the rejection is also a great point of view, and it is no laughing matter, or it is no you can say anomaly. It is no anomaly in itself. The one more point, it is by way of compliment also, but I learned, because I am unfortunate of not attending
not having been able to attend the entire lecture, but I heard part of it, and blissfully Professor Sharendra Mehta summed up your discourse. That also benefited me. Said. What I personally gained out of your discourse is that जो पूर्ण मेरे को मिला वो है कि जो विद्या विद्या is eternal. Great, any great corpus of learning, a trilogy such as a curriculum. This karke, this study of these system schools of thought like Nyaya, they are of paramount importance. Vidya is Vidya. It is not old Vidya or modern Vidya. You cannot distinguish between Vidya. Vidya is eternal, Trailoki, Sat. Punjab University, Patiala, as Punjab University has included in its logo, Tamas of Mahajaloki. When Punjab University, Patiala, it holds in its logo, Vidya Vichari Taparupakar. Learning Vidya, it can only do good if we ponder over it, if we study over it. And for the last 3 days, we are studying and contemplating, discussing Vidya. Thank you very much. Thank you. Thanks. Thank you, thank you, thank you. Vidya Vichari, very nice, very nice. Vichari. Ek saal Vichari padhte, par you see the logo, Vagin Vichari. Achha, badi badi ye baat. Vidya Vichari, Vichar se, Vichar na disko. Achha, Vichar, theek hai. Any other question? So, Professor Jain, I will personally come to you and take from you all the chapters and all the papers and all the books, and we'll find a way to. Yes, oh, Professor Shamsundar has a question for you. Actually, it's not a question, but it's a question. Yeah. What's your good? I hope you'll also take his bibliography of 500 volumes on the shelf there, and perhaps. One of the outcomes of this workshop might be a sample of at least an annotated bibliography, if not a library, that I literature. Professor Jain mentioned he has 500 volumes now in his own life. The Jain Library in Kolkata in Gandhinagar and near Ahmedabad has 250,000 manuscripts and a very large library. And I was very fortunate when I was working on my university book, or I have been working on this book for a while. The most difficult sources to access were the Jain sources because they have not been published. The books that we published are very difficult to get. Very difficult. You would just get the 84 major scriptures. I mean, it's a nightmare to collect it. And then I ran into the ultimate Dani, Muni Ajay Sagarji Maharaj. In one evening, he sat down for one evening and he copied his entire electronic collection. He gave me 40,000 volumes. I have it here with me at all times. So actually, what is the bibliography? You can actually put up the scanned versions of those 500. And by the way, it's not just I who am the beneficiary of this. They're all on the web. Look at the Jain Library. All these 40,000 volumes are there. Oh, my goodness, Martin's already there.
So all 40,000 of these volumes are there. You can download them. So I would strongly urge it, because of the three great ancient traditions of India, plus there's the modern tradition of Sikhism, the moment we leave that aside. But if you look at the three ancient traditions of India, the least studied in modern times, the least understood, least appreciated is the Jain tradition. Because one reason is that there's a very large community of which Professor Veer Sagar Jain is a part. But this is almost entirely in Gujarati and Hindi. Very little exists in English. A significant amount, actually, a very large amount exists in German from the early days, up until about 78 years ago, before independence of India. After that, English scholarship takes over, but has not done justice to even a fraction. And I know this because when I was looking at the destruction of Valabhi, it's all other Jain sources which have never been translated. So one task that I have to read the original Prakrit makes sense of it. So this is another plea, basically, for bringing all of these traditions into the modern world, as Jain mentioned. It is not just for Bhuti Vilas, it's not just for a play of intelligence, but really for things that the world can use and move forward. So, Professor Jain, we've gone over by 10 minutes. Thank you for staying with us. So, a big hand for you. Thank you, thank you, thank you. I'll be in touch. We'll all be in touch with you. I think let's break for lunch and we come back at our usual time of 3:30. I think that gives us an hour and 20 minutes. And we have Professor Dogan and Professor Sundar.